Friends, a very good morning to all. This is Jitendra Lohia. I welcome you all on behalf of Association of Corporate Advisors and Executives. Friends, our today's session is Ancient Ayurveda, Key to Disease-Free Life. And this session will be taken by Dr. Piyush Kumar Dwivedi. So before I start the session, friends, as you all know, this ACA at 11, this program is being conducted daily at 11 morning on our Zoom channel. And this is also being live currently. This session is also live on YouTube. So you can go and visit our YouTube or rather watch the session through YouTube also. And later also, this videos will be available in the YouTube and all our earlier session videos, you can watch us through YouTube channel. Since we are also having a 6-day Excel course, so those who have not yet registered, the registration for the remaining 3 sessions, you can still do by clicking the link. And you will be able to get the link for earlier session also. And by the same time, you can also do our next 3 sessions. And on Monday, we are having a session by Mr. P.R. Ramesh. He is Chairman Deloitte India. The session is about brace for professional challenges post-COVID. So please do join us. And friends, with this, I would like to introduce our today's guest speaker, Dr. Piyush Kumar Dwivedi. Dr. Piyush is BAMS MD, Assistant Professor, renowned physician, social worker, and teacher. He has been awarded as Hind Mota Ratna. He is the personal physician to Governor of West Bengal. He has also been regularly visiting PMO office, and he is very popular in Calcutta and also in Bangalore. He has his chambers in Calcutta, Hind Mota, Giri's Park, Takurgachi, Elgin Road. Friends, as we all know that the world is looking forward to India. And yes, we also know that due to the outbreak of corona, there are a lot of habits which are changing. And we are rather trying to go back to our ancient Ayurveda. So it's very important that we now understand that how the ancient Ayurveda had key to every disease and practicing on a daily basis. Friends, our Dr. Dwivedi today will tell you that how we can get immune ourselves while using the ancient Ayurveda as an cure and not only for the relief. So please, with this, I would like to welcome Dr. Piyush Kumar Dwivedi to our session. And sir, now directly to you, please, you may start the session. Right, sir. So now you can speak, you are unmuted. Namaskar, my dear brothers and sisters. Hope you all are doing wonderful. Especially psychologically, you are doing wonderful because in this condition of dilemma, especially we need to be boosted psychologically. सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर हमारा basic of Ayurveda clear रहेगा तभी हम लोग किसी भी बात को समझ पाएंगे. कुछ terms ऐसे होते हैं जिनको उसी भाषा में समझना बहुत ज़रूरी होता है. मैं example देता हूँ, अगर मैं बोलूँ मन, तो मन को हम लोग हार्ट या माइंड में ट्रांसलेट नहीं कर सकते. मन को समझने के लिए उसका बेसिक जानना होता है, ये एक वर्ड में ट्रांसलेट नहीं हो सकता. उसी तरीके से आयुर्वेद का बेसिक अगर हमारे पास क्लियर रहता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है ये, तो हम एग्जैक्टली आयुर्वेद को समझ सकते हैं, क्योंकि ये एक स्पेसिफिक थ्योरी नहीं है जो किसी के ऊपर थोप दिया जाए. आयुर्वेदा अकॉर्डिंग टू द बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन, according to the climate, according to the land, कहाँ आप रहते हैं, इसके हिसाब से इसकी थ्योरी को पुट किया जाता है differently in different situations. इसलिए basic जानना बहुत ज़रूरी है. एक और बात है, मुझे मालूम है या मुझे लगता है ऐसा कि आप सब लोग आयुर्वेदा को मानते हैं, लेकिन शायद ये होप है
कि आज के बाद से जब ये स्पीकर अपना बोलना खत्म करेंगे तो उसके बाद से आप लोग यू विल फॉल इन लव विथ आयुर्वेदा इनफैक्ट. तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि व्हाट इज आयुर्वेदा इन इन आवर लैंग्वेज. तो कुछ इसमें मिथ भी होंगे जो लोगों के दिमाग में चलते हैं, उस मिथ को भी क्लियर कर लेना होगा. और कुछ लोगों के दिमाग में मिसकॉन्सेप्शंस रहते हैं, उसको भी क्लियर कर लेना होगा. तो एंशियंट आयुर्वेदा इन मॉडर्न टर्मिनोलॉजी, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है. तो सबसे पहला चीज है कि व्हाट इज आयुर्वेदा. तो एकदम से क्लियर कर लेंगे हम लोग कि आयुर्वेदा देखिए कोई पैथी नहीं है, दिस इज नॉट लाइक एनी पैथेटिक पैथी. ये एक आयुर और वेद दो शब्दों से बना हुआ है. द नॉलेज ऑफ लाइफ, द बेस्ट वे ऑफ लिविंग. हम लोग कैसे सबसे अच्छे तरीके से अपने जीवन को बैलेंस करके चल सकते हैं जिससे हम लोग कंप्लीटली डिजीज फ्री रहें, इस नॉलेज को जानना आयुर्वेद को जानना है. इसलिए वी कांट कंपेयर आयुर्वेदा विथ एनी अदर पैथी. दिस इज, ये कंपैरिजन की बात नहीं है कि कौन सुपीरियर है कौन नहीं, क्योंकि ये पैथी के अंतर्गत आता ही नहीं है. दिस इज जस्ट द वे ऑफ लिविंग वंडरफुल लाइफ बोथ साइकोलॉजिकली एंड फिजिकली. तो अगर मैं डेफिनेशन बोलूं एक क्लासिकल इसका डेफिनेशन देके, तो इसमें बोला गया है आयुर्वेद इज हिताहितम सुखम दुखम आयुस्तश्च हिताहितम मानंच तच्च यत्रोक्तम आयुर्वेदश उच्यते. मतलब ये है कि आयुर्वेद वो है जो इंसान के फिजिकल वेलबींग, मेंटल वेलबींग, इकोनॉमिकल वेलबींग, सोशल वेलबींग, इन सबको डील करता है. और हमारे लाइफ में किसी भी आस्पेक्ट में, चाहे वो हेल्थ से जुड़ा हुआ हो, इकोनॉमिक्स से जुड़ा हुआ हो, सोशली जुड़ा हुआ हो, इसके मिजरीज को कंप्लीटली खत्म करता है, उसे आयुर्वेद कहते हैं. व्यापकता देखिए इसकी कि किस लेवल पे इसका डेफिनेशन है. आयुर्वेद क्या है? ये सिर्फ एक ऐसा सिस्टम नहीं कि आपको एक बीमारी हो गया, आप लेके आ गए एक सिम्टम को, एक दवा दे दिया. दिस इज नॉट आयुर्वेदा. इसीलिए बोला था कि ये पैथी नहीं है, ये एक सिस्टम है, ये एक जीने का तरीका है जो आपके जीवन में हर चीजों को कवर करता है. तो दूसरी बात आती है कि जो इंपॉर्टेंट है कि जब आयुर्वेद शुरू किया गया तो बताया गया आचार्यों को कि आपका एम क्या होगा, व्हाट इज द एम ऑफ आयुर्वेदा. तो एम में बोला गया था स्वास्थ्य स्वास्थ्य रक्षणम अतुरश विकार प्रशमनंच. दो एम है इसके. पहला है कि हर इंसान को समझाओ, बताओ, सिखाओ कि हम कैसे अपने आप को डिजीज फ्री रख सकते हैं, कैसे हमें बीमारियां नहीं होंगी थ्रू आउट आवर लाइफ, कैसे हम एक लॉन्ग हेल्दी लाइफ पा सकते हैं. दिस इज द फर्स्ट एम ऑफ आयुर्वेदा. अफसोस की बात है कि इसके लिए कोई हमारे पास नहीं आता. दूसरा एम है अतुरश विकार प्रशमनंच. फिर भी अगर कोई बीमार पड़ जाता है तो उसको औषधि दो और ठीक करो. लेकिन ये दूसरा एम था और उसी को दिमाग में रख के लोग आते हैं, बीमार पड़ गए तो इलाज कराने आते हैं. वो तो आपको इलाज होगा, बट अब कितना अच्छा होता अगर लोग, ये जागरूकता होती लोगों में कि पहले एम को फॉलो करते हैं आयुर्वेद के. और आज देखिए ये कोरोना की वजह से पूरा विश्व इसी थ्योरी पे आ गया है कि स्वास्थ्य से स्वास्थ्य रक्षणम, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर. तो तब जब हम लोग बोलते थे तो लोग या तो सुनेंगे नहीं, या उसका मजाक उड़ा देंगे, या उसको अहमियत नहीं देते थे. लेकिन आज जब पूरा वर्ल्ड बोल रहा है, स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज बोल रही है, तो सब लोग मान रहे हैं इस बात को. बट ये कितने हजारों साल से आपके कल्चर में पड़ा हुआ है. फर्स्ट टाइम ऑफ आयुर्वेदा, स्वास्थ्य से स्वास्थ्य रक्षणम, हाउ लर्न हाउ टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ. तो एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं कि आयुर्वेद के हिसाब से स्वास्थ्य किसको कहा गया है, हेल्दी ह्यूमन बींग किसको कहा गया है. यही डेफिनेशन आज हु का डेफिनेशन बन गया. आपको प्राउड फील करना चाहिए इसके लिए. तो बोला गया था समदोष समाग्निश्च समधातु मलक्रिय प्रसन्नात्मेन्द्रियार्थ मना स्वस्थित्विधीयते. मतलब कि जब किसी इंसान में समदोष, जितने उसके बायोलॉजिकल पैरामीटर्स हैं वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, समदोष समाग्निश्च जिसका डाइजेस्टिव फायर ना कम है ना ज्यादा है, एकदम बैलेंस है, जो लगभग हर चीजों को ढंग से पचा सकता है, ठीक से उसको एसिमिलेट कर सकता है और ठीक से डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है, समदोष समाग्निश्च समधातु, और जिसके सातों धातु मतलब टिश्यू एलिमेंट्स जैसे ब्लड, मसल्स, फैट, बोन्स, बोन मैरो, स्पर्म एंड ओवम क्वालिटीज, ये सात चीजें जिनके जिनमें एकदम बैलेंस कंडीशन में है. तो दोष
धातु अग्नि समदोषा समाग्निश्चय समधातु मलक्रिया जिसका एक्सक्रीटरी सिस्टम वेल मेंटेन्ड है, जैसे उसका यूरिन टाइम पे और ठीक वॉल्यूम में निकलता हो, स्टूल ठीक टाइम पे और ठीक वॉल्यूम में निकलता हो, स्वेटिंग अच्छे से होता हो, ये सब चीजें होती हो, समधातु मलक्रिया, प्रसन्न आत्मा इंद्रिय अर्थ मन, और जिसका सोल, जिसका ऑल द सेंस ऑर्गन्स और जिसका मन हमेशा खुश रहता हो, वो उस इंसान को, उस ह्यूमन बीइंग को हेल्दी ह्यूमन बीइंग कहते हैं. सो हेल्दी ह्यूमन बीइंग डजंट ओनली मीन दैट ही इज फिट फिजिकली ओनली. अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा हेल्दी मीन्स द पर्सन हैज टू बी हेल्दी बोथ फिजिकली साइकोलॉजिकली एंड सोशली. He has to be happy, he has to be charming, his all the sense organs to be very activated and in well manner. Accordingly, his digestive system, his excretory systems and his all the biological parameters should be in equilibrium condition. This is called the health. So, wonderful definition. Ab ek bahut interesting topic pe jaate hain. Aap sabko ye seekhna chahiye, sabko. Na sirf Ayurved ke physician ko, har insaan ko ye seekhna chahiye. Kyunki main जब भी कुछ आगे बोलूंगा, आपके सवाल का जवाब दूंगा या कुछ भी बोलूंगा, तो आप लोग को ये समझना जरूरी हो जाएगा. क्योंकि मैंने बताया कि आयुर्वेदा अकॉर्डिंग टू पर्सन, अकॉर्डिंग टू प्लेस, अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, अकॉर्डिंग टू द क्लाइमेट, इसको अलग अलग तरीके से पुट किया जाता है. जो जैसे एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं कि जो खीरा सपोज रमेश जी को फायदा करता है, वो जरूरी नहीं है कि मोहन जी को भी फायदा करेगा. तो ये वैरी करता है. तो एक यूनिक कॉन्सेप्ट है ऑफ आयुर्वेदा जो वर्ल्ड के किसी भी मेडिकल साइंस में नहीं है. ये आप लोग आज ही सब सीख जाएंगे, बहुत जल्दी में सीख जाएंगे और इंटरेस्टिंग है बहुत. तो सब कोई मेरे ख्याल से एक बार इसको ध्यान से सुनिएगा. आयुर्वेद में तीन शब्द आते हैं और इस तीन शब्द के परमोटेशन कॉम्बिनेशन, इसका इंक्रीज लेवल डिक्रीज लेवल पे सारा सारा का सारा खेल, सारा का सारा गेम डिपेंड करता है. और इसी के थ्रू हम लोग प्रकृति पहचानते हैं. प्रकृति का मतलब होता है द जेनेटिकल कॉन्स्टिट्यूशन, the way you are since birth, the way you will be throughout your life, ye kabhi change nahi hota, because Ayurveda believes that you all are the unique presentation of the divine nature. Aapki tarah dusra nahi hai, Deepak ji ki tarah dusra koi Deepak pure planet pe nahi hai. Unki tarah dikhne mein 6-7 log ho sakte hain, but the way he walk, the way he dance, the way he speak, the way he eat, the way he smile, this is absolutely unique. Dusra koi nahi ho sakta. तो इसको कहते हैं प्रकृति. और ये एक यूनिक कॉन्सेप्ट ऑफ आयुर्वेदा है. पूरा वर्ल्ड इस पे अभी लगा पड़ा है रिसर्च के लिए और उसको सीखने के लिए. और ये प्रकृति जानने से फायदा क्या होगा, अगर आप अपनी प्रकृति जान लेते हैं, आप किसी फूड का प्रकृति जान लेते हैं, आप किसी का भी अगर प्रकृति जान लेते हैं, तो आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि आपके लिए कौन सा फूड अच्छा है, कौन सा फूड अच्छा नहीं है, कौन सा क्लाइमेट अच्छा है, कौन सा क्लाइमेट अच्छा नहीं है, आपके लिए एसी ठीक है या कूलर ठीक है या दोनों ही ठीक नहीं है, क्या एग्जैक्टली है, वो आप खुद डिसाइड कर पाओगे. कोई दुनिया में ऐसा डॉक्टर नहीं है जो सबको एक यूनिवर्सल चार्ट दे दे जो सबको ही फॉलो करो. दिस इज इम्पॉसिबल. समथिंग मे बी गुड फॉर यू, बट दैट सेम थिंग कैन बी अ वेरी बैड थिंग फॉर द अनदर पर्सन. हो सकता है आपको एसी में बहुत आराम मिलता है, बट किसी दूसरे को एसी में बहुत प्रॉब्लम हो जाता है. हो सकता है किसी को कूलर में ज्यादा आराम मिलता है, बट किसी और को उसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाता है. किसी को मैंगो खाने से, दो मैंगो अगर 7 दिन खाए तो 5 kg वेट गेन करता है, बट कोई ऐसा भी है जो 10 mango रोज खाए और 7 दिन के बाद 1 kg भी पुट ऑन नहीं करता. सो दिस इज कॉल्ड द यूनिकनेस, द डिफरेंशिएशन. सो यू मस्ट लर्न हाउ टू नो द प्रकृति. तो प्रकृति जानने के लिए वायु, पित्त और कफ, ये तीन शब्दों को जानना पड़ेगा. अब मैं वायु, पित्त, कफ को इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं कर सकता. मैं उसका इंग्लिश कंपैरेटिव मीनिंग आपको बता सकता हूं, बट मैं उसमें सोल नहीं डाल पाऊंगा, इसलिए ये वर्ड्स जानना जरूरी है. तो वायु जो है वो एक एयर एलिमेंट है, पित्त जो है वो फायर एलिमेंट है, और कफ जो है वो अर्थ एंड वाटर एलिमेंट है. आपको जो समझना था वो ये था कि अगर ध्यान से देखेंगे तो जो जिसमें अर्थ एंड वाटर एलिमेंट है वो सबसे भारी है, जिसमें फायर एलिमेंट है वो थोड़ा हल्का है, और जिसमें एयर एलिमेंट है वो बिल्कुल ही हल्का है. अब मैं आपके लैंग्वेज में समझाता हूं आपको. ये वायु, पित्त, कफ. वायु, पित्त, कफ अगर हम लोग किसी आदमी को देख के पहचानना चाहें कि वो कैसा है, किस प्रकृति का है, तो कैसे समझेंगे. जैसे वायु वाले जो लोग होंगे वो दुबले पतले होंगे, कितना भी खिला लो वो मोटे नहीं होंगे, थोड़े से स्किनी मिनी टीनी काइंड ऑफ होंगे, हल्का सा श्याम वर्ण के होंगे, हल्के सांवले होंगे वो लोग. वायु, पित्त, कफ वायु वाले जो लोग होते हैं, मेंटली वो बहुत फ्रिकल माइंडेड होंगे, मतलब
कि अभी कुछ सोच रहे हैं, कभी कुछ और सोचेंगे, फिर कुछ और सोचेंगे, उनका थिंकिंग प्रोसेस बहुत जल्दी जल्दी शिफ्ट करता है। बच्चों में अगर देखें, जैसे मान लो कोई बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, तो अभी तो हिस्ट्री का बुक लेके बैठे हुए पढ़ने के लिए, थोड़ी देर के बाद ज्योग्राफी लेके बैठ जाएंगे, थोड़ी देर के बाद इंग्लिश लेके बैठ जाएंगे, थोड़ी देर के बाद मैथ्स लेके बैठ जाएंगे। तो ये जो नेचर है ये इंडिकेट करता है दे बिलोंग्स टू वायु प्रकृति, शिफ्टिंग, जैसे वायु मूव करता है यहां से वहां तक, उस तरह का। तो वायु प्रकृति वाले लोग ऐसे होते हैं। अगर हम लोग वायु प्रकृति वालों को देखें तो वो हमेशा मूवमेंट में रहेंगे, उनके रोज बेस्ट फ्रेंड बनते हैं, मतलब कि एक पे टिक नहीं सकते हैं, वो मूड स्विंग्स बहुत रहेगा, एनर्जेटिक बहुत होते हैं, छटपट बहुत करेंगे ये लोग, इस तरह के ये होते हैं वायु प्रकृति वाले लोग, शॉर्ट में बता रहा हूं, बाद में आप लोग अपना सवाल डालिएगा, पूछिएगा। दूसरा है पित्त प्रकृति के लोग। पित्त प्रकृति का मतलब फायर एलिमेंट। तो पित्त वाले जो लोग होते हैं वो थोड़े येलोविश फेयर होंगे और ना बहुत मोटे होंगे ना बहुत पतले होंगे, थोड़े से रेडिश रेडिश रहेंगे, हल्का हल्का पिंपल्स वगैरह निकल सकता है, बहुत जल्दी ग्रेइंग ऑफ हेयर्स होगा, बहुत जल्दी ग्रेइंग ऑफ बियर्ड्स होंगे पित्त वाले लोग, लेकिन बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, दे विल हैव इंटेलिजेंसी इंटेलेक्चुअलिटी, बट साथ में उनके ईगो भी होगा, बहुत जल्दी गुस्सा भी हो जाएंगे और बहुत ज्यादा गुस्सा हो सकते हैं ये लोग, पित्त वाले लोग। तो ईगो, प्राइड, एंगर, इंटेलिजेंसी, इंटेलेक्चुअलिटी, ये सब इनका, बहुत अच्छा प्लानिंग कर सकते हैं, तो ये सब इनका क्वालिटी होता है। यूटिलाइजेशन देखिए, जैसे कि पित्त वाले जो लोग होंगे उनका, उनको देख के आप समझ जाओगे कि वो प्लानिंग बहुत अच्छा करेंगे, बहुत ज्यादा नहीं बोलेंगे, बहुत कम नहीं बोलेंगे, टू द पॉइंट बोलेंगे, इंटेलिजेंट बहुत होंगे। जैसे बच्चों में अगर देखें तो वो ऐसे बच्चे, पित्त वाले बच्चे दिन भर किताब लेके नहीं बैठे रहेंगे, लेकिन जब बैठेंगे उतने में ही बहुत सारा चीज कवर कर लेंगे ये लोग, क्योंकि इंटेलिजेंट शार्प माइंड होंगे वो लोग। तीसरा नंबर है कफ। कफ वाले जो लोग होते हैं वो जनरली बहुत लार्ज होते हैं, थोड़े से बल्की होते हैं, थोड़े से चबी होते हैं, दे डोंट लव टू डू एनीथिंग, थोड़े आलसी होंगे वो लोग, ईटिंग, सिटिंग, स्लीपिंग एंड डूइंग नथिंग लाइक दिस। तो कफ वाले जो लोग होंगे थोड़े कर्ली हेयर्स होंगे, कम खाएंगे फिर भी वेट गेन थोड़ा ज्यादा रहेगा। कफ वाले लोग जो होते हैं लाइफ में एक ही फ्रेंड बनेगा या बहुत पक्का दोस्त बनेगा, जिसके साथ भी रहेंगे एक के साथ रहेंगे, एक चीज पे चिपके हुए रहेंगे। अगर पढ़ने बैठे हैं तो एक ही बुक लेके पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, कितना दिमाग में गया ये नहीं पता, बट अगर चला गया तो वो लाइफ टाइम में नहीं निकलेगा, क्योंकि परमानेंट स्टोरेज होता है उनका। तो ये होते हैं कफ वाले लोग, जनरली मैंने दिखाया आपको। अगर हम लोग थोड़ा सा बाहर की तरफ निकलें, जैसे मान लीजिए जिन पशुओं को हम लोग पालते हैं उसमें देखिए, क्योंकि वायु पित्त कफ हर जगह है, जो कुछ भी आपको इस दुनिया में दिखाई दे रहा है सब वायु पित्त कफ है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे बकरी, डोमेस्टिक एनिमल्स में आइए, बकरी देखिए थोड़ी दुबली पतली होती है, आवाज हल्का होता है, दूध उसका बहुत हल्का होता है, तो क्या है ये वायु यूटिलिटी, क्या देखिए उसका दूध बहुत आसानी से पच जाता है, जिनको पचता नहीं है वो बकरी का दूध पियेंगे। थोड़ा ऊपर जाइए, गाय ना बहुत भारी भरकम होती है, ना बहुत दुबली पतली होती है, उसका दूध ना बहुत भारी होता है ना बहुत हल्का होता है, ठीक है, ये पित्त है, इसलिए गाय का दूध जिन लोगों को पढ़ाई लिखाई करना है उनके लिए ये मेधा धी स्मृति विवर्धनम, मतलब इंटेलिजेंसी बढ़ाता है, इंटेलेक्चुअलिटी बढ़ाता है। तो जो लोगों को बैठ के काम करना है, जैसे आप लोग हैं जिनको चेयर पे बैठ के काम करना है, फिजिकल वर्क नहीं है, दिमाग लगाना है, उनके लिए गाय का दूध है, ये यूटिलिटी है उसकी। जैसे और ऊपर जाइए, भैंस बहुत भारी भरकम होती है, बहुत चलती फिरती नहीं है, पानी वानी के आसपास बैठी रहेगी, कीचड़ में बैठी रहेगी, तो उसका दूध बहुत भारी होता है, इसीलिए गाय भैंस का दूध जो है उनको सिर्फ पहलवानों को खाना चाहिए, जिन लोगों को पढ़ाई लिखाई करना है उनको नहीं, उससे बॉडी बिल्डिंग होगा, नींद ज्यादा अच्छी आएगी, मसल्स पावर बढ़ते हैं, तो सबके लिए भैंस का दूध नहीं है ये, आज आप समझोगे। तो और किसके लिए चाहिए ये जानना जरूरी है। तो जो लोग, जिन लोगों को बॉडी बिल्डिंग करना है, जिन लोगों को रेसलिंग करना है, जिन लोगों को पहलवानी करना है, जिनको सोना है, नींद नहीं आ रही है, वो जो दुबले पतले हैं उन लोग भैंस का दूध पिए, बट जिनको पढ़ाई लिखाई करना है, ऑफिस वर्क करना है, इंटेलेक्चुअल वर्क करना है, वो पित्त गाय का दूध पियेंगे, और जिनको कुछ भी दूध नहीं पचता वो बकरी का दूध पियेंगे। तो ये यूटिलिटी है। थोड़ा और बाहर जाइए, जंगलों में चलते हैं हम लोग, तो एक हिरण दुबली पतली होती है, पैर बहुत पतले पतले होते हैं, तिरछा विरछा होकर भागती है, सीधी नहीं भागती है, घबराई हुई सी, डरी हुई सी, फिकल माइंडेड, वायु है। अब आप मेरे ख्याल से खुद भी गेस कर सकते हैं, एक टाइगर खूंखार गुस्से वाला, वेल प्लानिंग एग्जीक्यूशन अटैक, पित्त है, भूरी भूरी आंखें, पित्त है। और जाइए एक हाथी,
भारी भरकम चुपचाप रहने वाला, अपने फैमिली के संग अटैचमेंट में रहने वाला, शांत रहने वाला, बट छेड़ दोगे तो फिर भारी नुकसान। तो कप वाले लोग बार बार नहीं गुस्सा करते हैं, बट जब करेंगे तो परमानेंटली करते हैं। तो हाथी कफ है, आप समझ पा रहे होंगे इसको। जैसे मैं फलों में आ जाऊं, एक बड़ा सा तरबूज, ये कफ है। बीच वाला, एक ही प्रजाति का मैं बोल रहा हूँ, बीच वाला नाशपाती पित्त है। एक छोटा सा खीरा वायु है। तो जो भारी भरकम लोग हैं वो हल्का चीज खाएंगे अपने बॉडी को बैलेंस रखने के लिए, खीरा। जो बीच वाले लोग हैं वो नाशपाती खा सकते हैं, जो दुबले पतले लोग हैं वो तरबूज खा सकते हैं। आम, बड़ा सा एक आम, वो कफ है। बीच का लंगड़ा आम पित्त है, छोटा वाला आम वायु है। जिनका वेट गेन होता है बहुत ज्यादा, वो छोटा वाला आम खाएंगे। जिनका वेट गेन नहीं होता है, वो बड़ा वाला आम खाएंगे। जिनको इंटेलिजेंस इंटेलेक्चुअलिटी बढ़ानी है, वेट गेन से कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बीच वाला आम खाएंगे। तो आप हर जगह इसको यूटिलाइज कर सकते हैं, इवन अपने ऑफिस में भी यूटिलाइज कर सकते हैं आप। सपोज आपने एक बड़ा सा ऑफिस खोल के रखा है, आप अगर वायु वाले आदमी को अकाउंटेंट बना के 12 घंटे का काम दे देंगे उस टेबल पे बैठने के लिए, वो कितना हिसाब करेगा? उसका दिमाग तो फ्रिकल रहेगा, वो कभी वहां भागना चाहेगा, कभी वहां भागना चाहेगा, और 2 दिन में आपका काम छोड़ के भाग जाएगा। तो वहां पे कफ वाले आदमी को बैठाना था आपको अपने ऑफिस में, जो चुपचाप एक जगह शांति से बैठ के एक ही काम करता रहेगा। जैसे वायु वाला काम आप किसको देंगे अपने ऑफिस में? उसको देंगे जो मार्केटिंग का काम करता हो, यहाँ जाके सामान देना है, वहां जाके सामान देना है, उससे मिलना है, उससे मिलना है। He'll feel happy. वो आपके पास परमानेंट रह जाएगा। जो पित्त वाले आदमी होंगे, आप उसको ऑफिस में अपने बिजनेस डीलिंग के लिए यूज कीजिएगा, जहां इंटेलेक्चुअल वर्क होता है। He'll do nicely. He'll manage everything, plan everything and execute nicely. तो इस तरीके से आप अपने इस प्रकृति को जान के यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक बॉडी में एग्जांपल देता हूं टिपिकली, जैसे आपके स्किन में एक प्रॉब्लम हुआ, सपोज स्किन में कहीं खुजली हो रही है, एक लीजन हो गया है, तो अगर वो व्हाइट कलर का है वो कफ है, अगर वो रेड या येलोविश कलर का है वो पित्त है, अगर वो ब्लैकिश कलर का है वो वायु है, देख के समझ जाओगे आप। तो इस तरीके से आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। कफ का मतलब भारी होगा, स्टिफनेस लाएगा, कफ का मतलब स्टिकी होगा, कफ का मतलब व्हाइट इन कलर, पित्त का मतलब बर्निंग सेंसेशन होगा, जैसे फायर एलिमेंट बोला था मैं, जैसे वायु का मतलब थोड़ा पेन होगा और ड्राइनेस होगा। एग्जाम्पल देता हूं एक और, जैसे मान लीजिए किसी स्किन के प्रॉब्लम में बर्निंग सेंसेशन ज्यादा है, वहां पर पित्त ज्यादा है, ड्राइनेस ज्यादा है, वायु ज्यादा है, और वहां पे सिक्रेशन कुछ हो रहा है, उजिंग है, इचिंग बहुत ज्यादा है, तो वो कफ है। तो ऐसे आप उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं और अपनी प्रकृति को जान सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना प्रकृति और वायु पित्त कफ को समझ सकते हैं और अकॉर्डिंगली अपने फूड को डिसाइड कर सकते हैं कि आपको क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। आगे आते हैं, तो जैसे आयुर्वेद में शुरू किया गया चैप्टर्स को, इंटेलिजेंसी देखिए उनकी, तो उन लोगों ने सबसे पहले बताया कि कैसे प्रोटेक्ट रखेंगे। उसमें से एक चैप्टर है, उसका नाम है दिनचर्या, मतलब आप अपने लाइफ को कैसे बिताएंगे 24 घंटे को। तो मैं उसको शॉर्ट में आपके लिए बता रहा हूँ, डिटेल अगर आप कुछ पूछना चाहें स्पेसिफिक टॉपिक पे तो बताऊंगा। जैसे बोला गया कि सुबह उठने के बाद आपको पानी पीना है। अब पानी पीना है तो बताया आपको कि आप अपनी प्रकृति और विकृति के हिसाब से चूज करेंगे। कोई यूनिवर्सल लॉ नहीं है कि गर्म पानी पीना है। अगर किसी के पेट में अल्सर है, हाइपर एसिडिटी है, तो क्या वो गर्म पानी पी सकता है? इम्पॉसिबल। ये आपको समझना है कि इसीलिए बोला वायु पित्त कब समझने के लिए। तो जिनके पेट में गर्मी है वो नॉर्मल टेम्परेचर का पानी पियेंगे, और जिनके पेट में गर्मी नहीं है वो हल्का गर्म पानी पी के शुरुआत करेंगे, नंबर वन। नंबर टू बोला गया था दंत धावन। दंत धावन माने ब्रश करना। तो अक्सर मुझसे कुछ लोग, एक दो लोग आते हैं अल्ट्रा मॉडर्न, वो पूछते हैं कि मैं आयुर्वेद नहीं मानता, घास फूस का विज्ञान है। मैं उनसे एक ही सवाल पूछता हूँ, भाई ब्रश करते हो? इसलिए याद आ गया मुझे अचानक से। तो बोलता है ब्रश करते हैं। तो ये ब्रश करना किस एलोपैथिक किताब में लिखा है कि आपको रोज ब्रश करना है? ना मैक्लॉइड्स में है, ना डेविडसन में है, ना हैरिसन में है, ना हचिंगसन में है, कहीं नहीं लिखा हुआ है। बट पूरा वर्ल्ड ब्रश करता है ना, ये तो आयुर्वेद में लिखा हुआ है 5000 साल पहले का। That means you are following Ayurveda already, but not in a complete way, not in a dedicated way. ठीक है? आप पहले ब्रश करते हो या पहले नहा लेते हो? तो बोलता है कि नहीं, पहले ब्रश करता हूँ बाद में नहाता हूँ। तो ये सीक्वेंस कहाँ बोला गया है? किसी एलोपैथिक बुक में नहीं बोला गया है, ये आयुर्वेद में बोला गया है, जो कल्चरली चला आ रहा है, इसको जिसको आपको देख के पूरा वर्ल्ड फॉलो करना शुरू किया था। तो दंत धावन, हालांकि अब ट्रेडिशन खत्म हो चुका, हम लोग ब्रश ला रहे हैं,
बट अभी अच्छा हुआ कि सबको आयुर्वेद की तरफ ओरिएंटेशन हुआ, मंजन सारे आयुर्वेद कॉम्पोजिशन के आ चुके हैं, तो आप उससे भी कर सकते हैं। बट आयुर्वेद में बताया गया था कि अलग अलग चीजें, जिसको मुंह में अक्सर मीठा मीठा फीलिंग रहता है वो तिक्त रस बीटर टेस्ट वाले दातुन से करेगा। एग्जाम्पल नीम, जिसके मुंह में हमेशा थोड़ा सा बीटर टेस्ट रहता है, नॉट स्वीट टेस्ट, बीटर टेस्ट रहता है, तो उसको किसी और चीज से दातुन करना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे ये कदम्ब के इससे करना चाहिए। तो अलग अलग बोला गया है। वैसे आप सेकंड सीक्वेंस था कि ब्रश करना है आपको किसी हर्बल पेस्ट के साथ, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर है कि इसके बाद आपको कबल या गंडूस करना चाहिए। ये समझ लीजिएगा, अभी ये बहुत पॉपुलर वर्ड हुआ, मैंने सुना है, ऑयल पुलिंग बोलते हैं इसको अंग्रेजी में। तो इतने हजार सालों से जब बोला आ रहा था तो कोई इसको ना मानता था, ना समझता था भारत में, ना करता था इसको। तो ये कबल शब्द का मतलब होता है कि मुंह में पानी लेके हिलाना, जिसको आप लोग गार्गल कहते हैं सिंपल भाषा में, या तेल को लेके घुमाना, या किसी भी लिक्विड को लेके मुंह में घुमाना, इसको कबल कहते हैं। और गंडूस का मतलब होता है किसी भी लिक्विड को लेके होल्ड करके रखना मुंह में, घुमाना नहीं है। तो इसको जब अमेरिका बोलने लगा ऑयल पुलिंग करो, सब लोग करने लगे। अभी कोरोना के टाइम पे और पॉपुलर हो गया, लेकिन पहले से जब बोला जा रहा था कोई नहीं सुनता था, कोई नहीं मानता था। ये कबल और गंडूस करने से ना सिर्फ रेस्पिरेटरी पैसेज क्लियर रहता है, गला, दांत, मसूड़े, ये सब बहुत अच्छे रहते हैं, मजबूत रहते हैं, लाइफ टाइम के लिए ठीक रहते हैं लगभग। इसके अलावा ये आंखों की रोशनी को भी अच्छा करता है। तो आप कबल और गंडूस कर सकते हैं। जो लोग पित्त प्रकृति के हैं वो नारियल का तेल, जिनको लगता है, आप डिसाइड करिएगा कि आप किस प्रकृति के हैं, तो नारियल के तेल को मुंह में होल्ड करके घुमा सकते हैं उसको। जो लोग कफ प्रकृति के हैं वो सिंपल साधारण सा थोड़ा गर्म पानी, थोड़ा सेंधा नमक डाल के उसको कर सकते हैं। तो इन जनरल अगर कुछ भी समझ में नहीं आता कि आप किस प्रकृति के हैं, तो तिल का तेल लीजिए, तिल का तेल उसको मुंह में होल्ड कीजिए। आयुर्वेद के हिसाब से नियम यह है कि तब तक होल्ड करके रखिए जब तक आंखों में थोड़ा थोड़ा पानी ना आने लगे, लेकिन लोगों के पास टाइम की कमी है, इसलिए मिनिमम 30 सेकेंड, मैक्सिमम 2 से 3 मिनट आप इसको रख सकते हैं। पैसेज को पूरा क्लियर करता है। तो दंत धावन पहला था, आपने पानी पिया, फिर दंत धावन किया, इसके बाद आपने कवल या गंडूस किया, आपकी भाषा में ऑयल पोलिंग किया आपने। चौथा नंबर आता है कि आपको अभ्यंग करना है। अब अभ्यंग शब्द का मतलब होता है बॉडी मसाज। अब यहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग और जिनके पास पैसा है वो क्या करते हैं, लोगों को बुला लेते हैं और मालिश करवाते रहते हैं। इसमें आयुर्वेद में लिखा है इससे कोई फायदा नहीं होने वाला आपको। आपको मजा जरूर आएगा, आपको आराम जरूर मिलेगा कि रिलैक्स हो गए आप, बट बेनिफिट वैसा नहीं है कुछ भी। अभ्यंग का मतलब होता है सेल्फ अभ्यंग, आप खुद की मालिश खुद से कर रहे हैं, तब जाके एक्सरसाइज भी हो जाएगा और अभ्यंग और काम भी हो जाएगा। तो आपको खुद से तेल लेना है और खुद से अपने हाथ पैर और कमर जहां पे भी आप लगा सकते हैं लगाएंगे। तीसरा नंबर था सिर अभ्यंग, मतलब सिर में भी तेल लगाना है रोज। चौथा था पाद अभ्यंग, पैर के तालू में तेल लगाइए। पैर के तालू में तेल लगाने से ना सिर्फ आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, लिखा हुआ साफ साफ कि व्याधिक क्षमत्व बढ़ता है पैर के तालू में तेल लगाने से, आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी नंबर वन, नंबर टू आंखों की रोशनी बढ़ेगी, नंबर थ्री पैर वैर फटेंगे नहीं। ये सब आप जानते होंगे कि पैर नहीं फटेगा, पैर का दर्द निकलेगा, बट जो बातें आप नहीं जानते होंगे वो दो बातें मैंने बताया, इम्यूनिटी बूस्ट करती है और आंखों की रोशनी को जोरदार तरीके से बढ़ाती है। बहुत सारे लोगों को हम लोगों ने ट्रायल करके देखा है, चश्मा भी उतर जाता है। मैं पहले खुद भी चश्मा लगाता था, जो लोग मेरे पहले के जानने वाले लोग हैं वो जानते होंगे। तो ये अभ्यंग हुआ। अभ्यंग के बाद आपको स्नान करना है। अब स्नान जो है ये मैंने नहाना, स्नान कंपल्सरी होता है। बहुत सारे लोग होते हैं जो दो दो तीन दिन नहाते नहीं है, बट स्नान करने से मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग बातें बता दूं आयुर्वेद की थ्योरी के हिसाब से, कि नहाने से खाली आप साफ सुथरे नहीं होते। आयुर्वेद में लिखा है पहला नंबर पॉइंट ओज वृद्धि करा, मतलब आपका एक्सट्रीम लेवल पे इम्यूनिटी बढ़ता है नहाने से, नंबर वन। नंबर टू शुभता, हर चीज में ऑस्पिशियसनेस आ जाता है, हर काम में अच्छाई आ जाती है। नंबर थ्री मन निर्मलता, आपका मन भी साफ होता है, आप अच्छा सोचोगे, किसी के लिए बुरा सोच नहीं पाओगे। इसके अलावा कि आपके अंदर आपके आप में जो भी कॉन्टेमिनेटेड चीजें थी वो तो साफ हुई ही। पांचवा नंबर है सूची,
सूची पे बहुत जोर दिया गया है, ये भी देखिए आज के कोरोना के हिसाब से बहुत मैच करता है। सूची का मतलब है, बोला गया है कि आपको अपने जितने भी होल्स हैं उन सबको रोज धोना है, चाहे वो कान का होल हो उसको थोड़ा सा लेके घुमा दीजिए, नाक के होल हो, माउथ को, एनस हो, हर जगह आपको वॉश करना है। सूची मतलब साफ सुथरा रखना है उन सब जगहों को। इस बार इस तरीके से आपको आगे बढ़ना है। अब मैं थोड़ा सा उसमें स्पेसिफिक कर दूं, जैसे कि हम लोग जब ब्रश करते हैं तो टंग स्क्रैप करते हैं, ये मैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूं जो चाहे तो कर सकते हैं इसको, जैसे टंग स्क्रैप करना है स्पेसिफिक पॉइंट्स। एग्जांपल, जिन लोगों को पित्त का प्रॉब्लम है, जैसे एग्जांपल एसिडिटी, गैस बहुत ज्यादा होता है, बर्निंग सेंसेशन ऑन ऑल, आई में बर्निंग होता है, तो वो अगर वो सक्षम है तो चांदी का स्क्रैपर मंगाइए, चांदी का स्क्रैपर, उससे स्क्रैप कीजिए। चांदी पित्त शामक होता है, पित्त को मिटिगेट करता है। जो लोग, जिन लोगों को कफ का प्रॉब्लम है, कफ का प्रॉब्लम ज्यादा होता है, वो लोग तांबे का स्क्रैपर लाएं, कॉपर का, उससे स्क्रैप करें। तांबा कफ को कम करता है। और जिन लोगों को जनरली कोई प्रॉब्लम नहीं है वो स्टील की चीजों को यूज कर सकते हैं, स्टील के स्क्रैपर को यूज कर सकते हैं। हालांकि श्रेष्ठ था कोई दातून, उसी को तोड़ के बीच से स्क्रैप करते हैं। तो स्पेसिफिक चीजें थी। जैसे ऑर्नामेंट्स के लिए बोला गया है दिनचर्या में, शॉकिंग है, बोला गया कि सबको कुछ ना कुछ ऑर्नामेंट्स पहनने चाहिए, चाहे वो कुछ भी हो, गले में एक नेकलेस हो, चाहे हाथ में एक अंगूठी हो या कुछ भी। उसका भी इंपॉर्टेंस बताया गया है कि कैसे वो बहुत सारे चीजों को, बैक्टीरिया वायरस को रोकता है, और वो भी अकॉर्डिंग टू सीजन होना चाहिए। जैसे गर्मी के टाइम पे चांदी के ही पहने, हर वक्त सोना मत पहने रहे, ठंड के टाइम पे आप सोना पहन सकते हैं। तो इस तरीके से तो अपने जीवन को ये करें। इसके अलावा आपको दिन भर में एक बार नश्य लेना होता है। नश्य का मतलब नाक में तेल डालना है। एक विधान और बताया गया है कि अगर आप रोज तेल नहीं डाल सकते नाक में, तो कम से कम हर 3 दिन पे एक बार नाक में तेल डालिए। आप अगर स्पेसिफिक बना बनाया तेल खरीदना चाहते हैं तो एक यूनिवर्सल तेल है, अणु तेल नाम का। अणु मतलब एटॉमिक, अणु मतलब एटम, मतलब जो स्मॉल स्मॉल ऑरिफिसेस में भी जाके उसको क्लियर करके आ जाए, उसको कहते हैं अणु तेल। तो 2 बूंद एक नाक में, 2 बूंद एक नाक में डाल सकते हैं आप इसको दिन भर में एक बार। अगर अणु तेल नहीं है तो आप थोड़ा सा कोकोनट ऑयल डाल सकते हैं, ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, बादाम का तेल डाल सकते हैं, कोई भी तेल डाल सकते हैं, सरसों का तेल लेके सूंघ लीजिए कुछ नहीं है तो। पहले के लोग सब करते थे। नश्य लेने से क्या फायदा होता है? नश्य लेने से नाक के पैसेज क्लियर रहते हैं, मेमोरी पावर बढ़ता है, हेयर ग्रे नहीं होता, हेयर फॉल नहीं होता, इंटेलिजेंसी बढ़ती है, आंखों की रोशनी बढ़ती है, रिंकल्स नहीं आते। इसके अलावा नेजल पैसेज पूरा क्लियर रहता है, नेजल पॉलिप्स को ठीक करता है। इसके अलावा इसके बाद बोला गया दिन भर में एक बार धूमपान करने के लिए। धूमपान का मतलब होता है कि एक स्पेसिफिक मेडिकेटेड चीजों को बताया गया है जिसको लेके आपको इनहेल करना है, इधर थ्रू माउथ और थ्रू नोज। तो आपको डिसाइड करना होगा, अगर आपको लगता है कि आपको ज्यादा प्रॉब्लम नोज में है या हेड में है, जैसे मान लीजिए आपका सिर भारी रहता है, सिर में कफ जमा रहता है या नेजल ब्लॉकेज अक्सर रहता है, तो आप उस धुएं को नाक से लीजिए और मुंह से छोड़ दीजिए। एक नाक से 3 बार लीजिए और मुंह से 3 बार छोड़ दीजिए, फिर दूसरे नाक से 3 बार लीजिए और फिर मुंह से छोड़ दीजिए। अगर आपको लगता है कि आपके गले में ज्यादा प्रॉब्लम है, गले में स्टिकीनेस रहता है, कफ रहता है, टॉन्सिल की तरह फील होता है, या गले में दर्द होता है, या थोड़ा सा कफ है लंग्स में, तो आप मुंह से उस धुएं को लीजिए और मुंह से ही छोड़िए। ऐसा 3 बार करिए, लीजिए और 3 बार छोड़िए। मैं दिखाता हूं, ये है, आप लोग अगर देख सकते हैं तो ये घर में बनाने लायक है। एक गौज पीस लिया, गौज पीस में थोड़ा सा हल्दी लिया, थोड़ा सा सेंधा नमक लिया, पिपली जुगाड़ा, इन सबको पाउडर बनाया, और पाउडर बनाने के बाद थोड़ा सा घी लगाया उसमें, और गौज पीस में रैप करके बांध दिया। देखिए एक बार बनाने के बाद ये कम से कम एक आदमी के लिए 1 महीना चलता है। ये मैं यूज करता हूं, इसलिए मैं यूज वाला लाया कि तकरीबन ये 1 महीने से चल रहा है। ये इतना बड़ा था, अभी ये इतना हो चुका है, और करने में मात्र 2 मिनट लगता है। और अगर आप गवर्नमेंट का प्रोटोकॉल देखेंगे, अभी जो गवर्नमेंट ने आयुर्वेद की तरफ से प्रोटोकॉल दिया है, तो उसमें धूमपान करने के लिए बोला गया है। ये अभी जरूरत ही नहीं पड़ता, अगर आप पहले से कर रहे होते तो कुछ भी नहीं होता। धूमपान बहुत एफिकेसियस होता है। इससे अगर आपका कुछ जम्स जमा भी है, जोरदार बैक्टीरियोसाइडल है, एंटीफंगल है, एंटीवायरल है,
तो कभी भी अक्सर आप देखोगे कि बहुत बार खांसी हुआ और खांसी ठीक नहीं हो रहा है, बहुत सारा इन्वेस्टिगेशन हुआ, लास्ट में ब्रीदिंग प्रॉब्लम होने लगा मैसिवली, और जब हॉस्पिटल में गए तो चेक करने के बाद मालूम चला कि फंगल इन्फेक्शन हुआ था। तो ये सब होता ही नहीं अगर धूम्रपान लेते हम लोग तो दिन भर में एक बार। बनाना बहुत आसान है, गॉज पीस में लेके रैप करके रख दिया, इसको जलाएंगे, निभा देंगे, धुआं निकलने लगेगा, लेके करेंगे। तो एक बार सिक्वेंसली सजा दूं, गर्म पानी या नॉर्मल पानी आप डिसाइड करोगे पीना है, दंत धावन के बाद कबल या गंडूस ऑयल पुलिंग, इसके बाद आपने अभ्यंग करना है, सेल्फ अभ्यंग करना है, मतलब खुद से मसाज करना है, सिर में तेल लगाना है, पैर के तलवे में तेल लगाना है, स्नान करना है, सूची आपको हर एक ऑरिफिसेस को क्लियर रखना है, धोना है हर रोज, और इसके बाद आप नश लेंगे, नाक में तेल डालेंगे, या तो रोज या 3 दिन के इंटरवल पे एक बार धूम्रपान लेंगे। तो इस तरीके से चलेगा आपका। ज्यादा खाना आपको सुबह खाना है, दोपहर को मिडिल अमाउंट में खाना है, रात को एकदम हल्का खाना है, और जितना जल्दी हो सके खा लीजिएगा, पहला क्राइटेरिया। दूसरा क्राइटेरिया, जितना फल खाना है सुबह खा लीजिए, दोपहर को आप जो भी खाते हैं पहले सलाद खाइए, उसके बाद लंच कीजिएगा। कच्ची, जिनका उम्र 30-35 साल के ऊपर है उनको कुछ कच्ची चीजों को अपने खाने में हमेशा यूज करना चाहिए, टू मेंटेन द बॉडी वेट, टू मेंटेन द मेटाबॉलिज्म, टू डिटॉक्सिफाई द सिस्टम। तो आपको दोपहर को पहले सलाद लेंगे, उसके बाद खाना खाइएगा। खाने के बाद सलाद खाएंगे गैस बनेगा और इनडाइजेशन होगा और कोई फायदा नहीं होगा। तो पहले सलाद ले लेंगे, उसके बाद लंच करेंगे। आधे से एक घंटे के बाद छाछ पीजिए, और उसके बाद शाम का समय होता है जब लोग बहुत कुछ आइटम्स यूज कर लेते हैं, और वो आयुर्वेद के थ्योरी के हिसाब से शाम को वायु का नेचुरल प्रकोप काल है, मतलब शाम को नेचुरली वायु बहुत बढ़ जाता है शरीर में और माइंड में। आप देखिएगा शाम को कोई घर में सोता नहीं है, सब लोग खेल रहे होते हैं, कूद रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं, फिर रहे होते हैं। Why? Because वायु is active naturally in the evening. तो पेट में भी वायु उछलता रहता है, आप उस समय थोड़ा भी कुछ ऐसा खाओगे जो वायु बनाता है तो वो नुकसान बहुत ज्यादा करेगा। अक्सर लोग समोसे या फ्राइड आइटम्स या भुजिया या सोहाली खाते हैं चाय के साथ, वेरी बैड कॉम्बिनेशन। एक तो आप नमकीन फ्राइड चीज खा रहे हैं, साथ में आप दूध का बना हुआ चाय पी रहे हैं, ऐसा शाम को नहीं करना चाहिए आपको। शाम के लिए सिर्फ दाल मखाना ले सकते हैं या कुछ स्प्राउट ले सकते हैं, इन सब चीजों को रखिएगा एकदम हल्के। और रात का खाना बहुत जल्दी बेस्ट टाइम है, आज के हिसाब से भी अगर कोरिलेट करके बोलूं तो 8 या 8 के पहले, और एकदम हल्का खाना खाना चाहिए। दही सुबह ले सकते हैं, दोपहर को छाछ, रात को दूध, इस सीक्वेंस को गड़बड़ नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके से दिनचर्या जाता है। रात को एकदम सोते समय हल्का गर्म पानी पी के सोएंगे, बहुत सारे फायदे हैं। हार्ट अटैक को प्रिवेंट करता है, डाइजेशन ठीक रखता है, एयर को नीचे रखता है ताकि ऊपर एयर नहीं जाएगा, सुबह स्टूल होने के चांसेस, क्लियर होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। तो इस तरीके से आप दिनचर्या का फॉलो कर सकते हैं। दूसरा था ऋतुचर्या, मैं उसमें सिर्फ एक ही पॉइंट बोलूंगा। ऋतुचर्या में बोला गया था कि हर इंसान को ऋतु के हिसाब से अपना जीवन यापन करना चाहिए ताकि उस ऋतु में आने वाली बीमारियां आपको नहीं हो। तो क्योंकि ये समय है, बसंत ऋतु बीत रहा है, ग्रीष्म ऋतु आ रहा है, इसके बीच का समय है, तो नेचुरली बोला गया था कि बसंत ऋतु में कफ का विलयन होता है, कफ दोष जो होता है वो बढ़ पीयूष जी, आपका आपका ऑडियो नहीं आ रहा है। पीयूष जी आपका ऑडियो नहीं आ रहा है, आई थिंक वीडियो भी स्टिल हो गया है। हाँ हाँ पीयूष जी, फ्रेंड्स जस्ट अ मिनट, लेट मी चेक इट आउट। फ्रेंड्स जस्ट अ मिनट, आई मीन शायद उनके कंप्यूटर डिस्कनेक्ट हो गया था बिकॉज ऑफ सम लोड शेडिंग। जस्ट अ मिनट, ही विल बी बैक। हेलो हेलो या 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 इट्स क्लियर।
डॉक्टर पीयूष इज हियर। हाँ, तो बसंत ऋतु में, बसंत ऋतु जब जा रहा होता है, आप लोग सुन पा रहे हैं मुझे? या या क्लियर। डॉक्टर पीयूष फिर बंद हो गया शायद। हेलो, या अब ठीक है, अब ठीक है, प्लीज। हाँ, तो सुन पा रहे हैं आप लोग? या प्लीज। हाँ, तो इसलिए बोला गया था इसमें बसंत ऋतु जब बीत रहा हो और ग्रीष्म ऋतु आ रहा हो, सबको कंपलसरी बोला गया था कि गर्म पानी पिए, एक नंबर। दूसरा नंबर है कि दही, केला या ठंडी चीजें नहीं खाएं। आपका फिर से चला गया, फिर से ऑडियो चला गया। करना चाहिए, फिर से चला गया एक्चुअली। मैं आपका इंटरनेट ओके है ना वहाँ पे? हाँ, इंटरनेट ओके है। आप एक काम कीजिए ना, वीडियो को ऑफ कर दीजिए एक बार, और खाली ऑडियो से बोलिए। आई थिंक दैट विल बी फाइन। बोल रहे हैं वीडियो को ऑफ कर दीजिए, खाली ऑडियो को बोलिए ताकि सुनाई नहीं दे रहा। आ रही आवाज? हाँ, वीडियो ऑफ कर दीजिए एक बार आप, अब बोलिए। दीपक, कैन यू कनेक्ट फ्रॉम मोबाइल? आप डॉक्टर पीयूष अभी आप बोलिए प्लीज। हेलो, हाँ अभी आ रही है, बोलिए। आवाज आ रही है आपकी? हाँ, तो अभी आ रही है आवाज? हाँ प्लीज, आ रही है। हाँ, तो जैसे बोला गया था कि 13 चीजें हैं Friends, just a minute. I'll ask him to connect from different device. Vivek, Deepak. Break ho ja raha hai bhi. Direct mobile se karo na, direct mobile se karo. Hello? Friends, just a minute, we are facing some problem. There has been some load shedding in his apartment and his Wi-Fi has disconnected because of that. हाँ, सुन पा रहे हैं अभी? हेलो, सुन पा रहे हैं? नहीं, लेकिन आपका वॉइस क्रैक कर रहा है एक्चुअली। वॉइस क्रैक क्रैक इनके मोबाइल का साउंड ऑन कीजिएगा जरा। एक मिनट, किस नाम से है, किस नाम से है? डॉक्टर। हाँ ठीक है, यस कर दिया मैंने। हाँ प्लीज, आप एक दूसरा वाला साइड म्यूट कर लीजिए आप। सारे
हेलो हाँ जी हाँ जी हेलो हाँ लाइट आवाज आ रहा है डॉक्टर साहब आवाज आ रहा है हेलो आ गया पीयूष जी यू कैन स्टार्ट आप स्टार्ट कीजिए प्लीज डॉक्टर पीयूष फ्रेंड्स जस्ट गिव मी वन मोर मिनट let us sort it out otherwise we'll continue. Friends, if you are missing these videos or the videos which we had in last 13 videos of last 10 days, you can visit our YouTube channel ACA Kolkata and Hello. Get all the videos. Kya and we, friends, in the evening, we are also having the Excel classes. So if you are interested to do the Excel classes, you can join today. And if you have not done the classes which were done earlier, you can again visit our YouTube channel. We have 3 classes done earlier. You can get the videos over there. Friends, we are having around 600 to 700 participants in Excel classes, and we have a scope for 300 people. If you're interested, you can join at 6 o'clock evening every day. And in total, we have got 13 videos uploaded for you on our YouTube channel. You can visit ACA Kolkata and see ACA at 11 a.m. playlist, and you can get all the videos of the lockdown which we had uploaded over there. And do visit our Facebook page, fb.com/ACA Kolkata, for all the live telecasts which we do since lockdown, and we will be doing in future as well. Vivek, can you show the topic of the Excel? Yeah, sure. Deepak, what kya? Friends, these are the details of our Excel topic, which we have been doing. We had first 3 classes and 3 more classes are left. Today, our very own CS Sanjeev Sanghi will be there to take sessions on power pivot and power query and basic of macros. Friends, power pivot and power query is very important when your data is large and you are having huge data and you're not able to work in Excel. So there's an add-on called power pivot and power query, which you can use to work on any number of files. It can be in lakhs and crores, and you can do analysis of those files. And tomorrow you will be having using of Excel in audit. Vivek, can you stop? I think he has connected through other ID. Dr. Piyush, can you listen to me? तो प्लीज स्टार्ट कीजिए। हाँ, तो छोटे में बता दूं, हमें यूरिन, प्लैट, स्टूल, स्पर्म का इजैकुलेशन, आंसू, भूख, प्यास, योनिंग, इन सब चीजों को होल्ड नहीं करना चाहिए। छींक, स्निजिंग जब आए तो उसको कर लेना चाहिए। इससे लिस्ट प्रॉब्लम्स होते हैं जो उस समय में नहीं आते, बातें बहुत धीरे धीरे।
इसके अलावा आयुर्वेद का ट्रीटमेंट शुरू किया गया है, आयुर्वेद का जब ट्रीटमेंट शुरू किया गया है, सुन पा रहे हैं आप लोग? ब्रेक कर रहा है आवाज, ब्रेक कर रहा है। आप वीडियो ऑफ कर दीजिए, अपना वीडियो ऑफ कर दीजिए तो हो सकता है कि अब वॉइस क्लियर आ जाएगा। खाली ऑडियो मोड में चलिए एक बार। Let us see, then otherwise we can start the session later on. उनका डॉक्टर पीयूष वाला का साउंड ऑन कर दो और लैपटॉप चालू हो गया है। हो गया, मैं कर रहा हूँ। हाँ चलो डन। हाँ हेलो, या बोलिए। हाँ तो जब अब क्लियर है। हाँ अब क्लियर है, राइट, अब क्लियर है। हाँ तो इम्यून बूस्ट करने के लिए एक्चुअली आयुर्वेद का जब ट्रीटमेंट शुरू किया गया है बुक में, तो पहला चैप्टर ही है रसायन। रसायन का मतलब होता है इम्यूनोमॉड्यूलेटर्स, मतलब आप किस तरीके से लंबा जीवन पा सकेंगे। पहला चैप्टर यही है। मतलब अगर आप साइकोलॉजिकली देखें तो बीमारियों के बारे में बाद में ट्रीटमेंट शुरू किया गया है, पहले इम्यूनोमॉड्यूलेटर्स के बारे में बताया गया है। उसको हमारे संस्कृत वर्ड में कहते हैं रसायन। तो रसायन में कुछ दवाइयां हैं जो हर शॉप पे मिलती हैं, जो अगर इंसान हर डेली बेसिस पे ले तो उसका लॉन्गजीविटी भी बढ़ता है, बीमारियां भी नहीं आती हैं और बहुत सारे चीजों को एक साथ ठीक करता रहता है वो। एग्जांपल के तौर पे बोल दूं, चाहे तो आप लोग लिख सकते हैं उसको। पहला है ब्रह्म रसायन, ये एंटी एजिंग है, मेमोरी पावर बहुत बूस्ट करता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अमेजिंग काम है, सेरेब्रल एट्रोपी नहीं होने देता, मतलब ब्रेन छोटा नहीं होता। अक्सर जो लोग पढ़ाई लिखाई वाला काम करते हैं, जो सीए हैं, जो डॉक्टर्स हैं, उनका मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है, मैं अपने रोज प्रैक्टिस में भी देखता हूं कि सभी 55-60 के बाद आते हैं मेमोरी लॉस लेके। तो ब्रह्म रसायन, च्यवनप्राश आप सभी लोग जानते हैं, उसी चैप्टर में लिखा गया है। इसके अलावा आप आंवला की रसायन, सिर्फ आंवले को भी सुबह सुबह खा सकते हैं, या त्रिफला रसायन। मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि किसी भी रसायन माने इम्यूनोमॉड्यूलेटर को लेने का नियम, जैसे आप लोग च्यवनप्राश रात को दूध के साथ ले लेते हैं, ये नियम नहीं है, तब वो रसायन का काम नहीं करेगा। थोड़ा बहुत बेनिफिट दे सकता है बट एक्सट्रीम लेवल पे इम्यूनोमॉड्यूलेटर का काम नहीं करेगा। आपको च्यवनप्राश लें या अगस्त रसायन लें या ब्रह्म रसायन लें या त्रिफला रसायन लें, रसायन के तौर पे यूज करना है तो आपको सुबह खाली पेट ही लेना है इसको हल्के गर्म पानी से, और लेने के 20 मिनट तक कुछ नहीं लेंगे आप। तो सिंपली मैं बताया था कि पहला आपको अपनी प्रकृति जानना है, दूसरा दिनचर्या का फॉलो करना है जिसमें मैंने बताया कि कहाँ अभ्यंग करना है, कबल करना है, गंडूस करना है, धूमपान लेना है, नश लेना है, दंत धावन करना है, बसंत ऋतुचर्या बताया आपको कि गर्म पानी पूरे बसंत ऋतु में ही पीना चाहिए और ठंडी चीजें नहीं खानी चाहिए, जैसे दही हुआ, मट्ठा हुआ, केला हुआ, इन सब चीजों को नहीं खाना चाहिए। और रसायन के तौर पर आप ब्रह्म रसायन, अगस्त रसायन, च्यवनप्राश रसायन, त्रिफला रसायन कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन इसको सुबह खाली पेट में हल्के गर्म पानी से लेंगे। फिलहाल मैं यहाँ तक अपना बात को समाप्त करता हूँ। बेसिक बता चुका था, एम बता चुका था, अब आप लोग को लोगों के पास कोई प्रश्न है तो पूछिए। फ्रेंड्स आपका कोई क्वेश्चन है तो यू कैन रेज योर हैंड सो दैट यू कैन आस्क द क्वेश्चन डायरेक्टली टू डॉक्टर पीयूष। या आप चैट बॉक्स में आप अपना क्वेश्चन लिख सकते हैं। केतन केतन जी जस्ट होल्ड ऑन। हाँ केतन भी आप। हाँ बोलिए केतन भैया। मेरा एक सवाल तो ये है कि बंगाल में मूढ़ी का खाना बहुत चलता है, तो मूढ़ी कब खाना चाहिए? बहुत अच्छा सवाल है। दूसरा एक है च्यवनप्राश, क्या हर सारे साल खाया जा सकता है या गर्मी या सर्दी का कुछ ऐसा है? अच्छा देखिए, पहला सवाल है मूढ़ी से लेके, तो मैं एक इंटरेस्टिंग टॉपिक उठा के तब मूढ़ी के बारे में बताता हूँ। देखिए विदेशी सोच और हमारे सोच में कहाँ अंतर था, ठीक है? आप लोग सभी बुद्धिजीवी हैं, ध्यान से सुनिएगा इस बात को जो मैं बोलने वाला हूँ अभी। एलोपैथिक सिस्टम के हिसाब से शुगर के लोगों को भात नहीं खाना है, भात मतलब चावल को बॉइल किया हुआ, भात नहीं खाना है बोलते हैं ना एलोपैथ में लोग। तो फिर मूढ़ी खाने के लिए क्यों कहते हैं मोबाइल, जबकि दोनों तो उस चावल से ही बना हुआ है? इसका आंसर एलोपैथ में नहीं है,
इसी को कहते हैं संस्कार आयुर्वेद में, ठीक है। जब आप भात खाने के लिए मना कर रहे हैं तो मूढ़ी खाने के लिए अलाउ क्यों कर रहे हैं, दोनों तो कार्बोहाइड्रेट ही है, दोनों तो चावल से ही बना है, बट आंसर नहीं है उनके पास। इसका आंसर है संस्कार। आयुर्वेद में भारत में कल्चर रहा है फूड प्रोसेसिंग का। फूड प्रोसेसिंग का मतलब किसको किससे मिलाना है तो वो क्या गुण दे देगा। जैसे उसी दूध से जब दूध पीते हैं अलग गुण है, जब छाछ पीते हैं अलग गुण है, जो दही खाते हैं तो अलग गुण है, जब किलाट खाते हैं तो अलग गुण है, जब छेना खाते हैं अलग गुण है। तो हर चीज खाली कैल्शियम नहीं है उसमें, खाली कैल्शियम से सोच के आप नहीं चला सकते हैं। जो लोग मोटे हैं उनको दही नहीं खाना है, जिनका जिनका कॉन्स्टिपेशन है उनको दही नहीं खाना है। जो लोग दुबले पतले हैं, जो लोग दुबले पतले हैं वो खा सकते हैं। जैसे जिन लोग मोटे हैं उन लोगों को छाछ लेना चाहिए, उसको मथ दिया गया है वो पतला हो गया है। तो हर चीज का गुण अलग अलग हो जाता है। घी का गुण अलग है बट सब बना है दूध से ही, सब में कैल्शियम है, बट किसमें किस तरीके से ये सूट करेगा, इसलिए इतने सारे संस्कार है, इतने सारे फॉर्म है, इतने सारे प्रोसेसिंग है। सिमिलरली जब आप चावल को पानी में बॉइल करते हैं तो पानी एक है तो वो भारी हो जाता है, भारी चीजें डायबिटीज के लिए मना है। लेकिन जब आप उसी चावल को आग में पफ्ड करते हैं तो आग हल्का होता है ना, देखिए आग ऊपर की तरफ जाता है क्योंकि हल्का होता है, और पानी भारी होता है इसलिए नीचे की तरफ जाता है। तो जब आप उसी चावल को पफ्ड करते हैं आग में तो वो हल्का हो जाता है, इजी टू डाइजेस्ट, और बॉडी के लिए भी हल्का होता है, इसलिए आप मूढ़ी खा सकते हैं। मूढ़ी बसरते कि आप उसमें चनाचूर भुजिया नहीं मिला रहे हैं तो मूढ़ी खा सकते हैं। और क्योंकि ये मैंने बोला कि हल्का होता है, इजी टू डाइजेस्ट, इसलिए आप इसको ऐसे टाइम पे खाएंगे जब हेवी मील नहीं लेना है। हेवी मील लेने के 3 घंटे बाद या 3 घंटे पहले ले सकते हैं। एग्जाम्पल, आप सुबह अगर 8 बजे मुढ़ी लेते हैं तो आप 12 बजे लंच ले सकते हैं, शाम को अगर 5 बजे मुढ़ी लेते हैं तो फिर 8 बजे आप डिनर ले सकते हैं। तो मुढ़ी का ये 2 टाइम है, सुबह 8 शाम को 5। लेकिन मुढ़ी सिर्फ मुढ़ी होना चाहिए, मतलब उसमें भुजिया चनाचूर नहीं होना चाहिए। दूसरा बात था च्यवनप्राश। च्यवनप्राश को लेकर लोगों के मन में भ्रम है कि गर्मी के दिन में नहीं खाना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। च्यवनप्राश एक रसायन है और रसायन आप पूरे साल खा सकते हैं, लेकिन इसको सुबह खाली पेट में ही लें। जिन लोगों को एसिडिटी का प्रॉब्लम है वो नॉर्मल पानी से लेंगे, जिनको एसिडिटी का प्रॉब्लम नहीं, एसिडिटी माने जलन, गैस और एसिडिटी अलग अलग चीजें होती हैं, और जिनको एसिडिटी का प्रॉब्लम है वो नॉर्मल पानी से लेंगे, जिनको एसिडिटी का प्रॉब्लम नहीं है वो हल्के गर्म पानी से लेंगे। सुबह खाली पेट में पूरे साल ले सकते हैं इसको, रात को दूध में मिला के मत लीजिएगा। याद रखिएगा आयुर्वेद में 18 तरह के विरुद्ध आहार बोले गए हैं, मतलब रॉन्ग कॉम्बिनेशन ऑफ फूड। एग्जाम्पल के तौर पे दूं, जैसे आप मतलब खट्टी चीजों को दूध के साथ नहीं ले सकते। च्यवनप्राश में आंवला होता है, बहुत परिमाण में आंवला होता है, आंवला का जो रस है वो अम्ल रस, उसमें खट्टाई होती है, तो आप उसको दूध के संग मिला के नहीं ले सकते। च्यवनप्राश में थोड़ा सेंधा नमक होता है, आप नमक को दूध के साथ नहीं ले सकते, नमक को दूध के साथ नहीं ले सकते आप, तो आप च्यवनप्राश दूध में मिला के क्यों खाते हैं समझ में नहीं आता। च्यवनप्राश एक रसायन है, ये एक नॉर्मल एड का प्रोडक्ट नहीं है, इसको एड का प्रोडक्ट बना के बहुत ईजी कर दिया गया, लाइट कर दिया गया इसके वैल्यू को। च्यवनप्राश एक जोरदार चीज है, इसको सुबह खाली पेट में ही ले, बिना दूध के पानी से लेंगे इसको, और 20 से 25 मिनट तक कुछ भी नहीं खाएंगे, पूरे साल खा सकते हैं। दूसरा कोई सवाल? हेलो सुशील भैया, प्लीज। हाँ हेलो। अच्छा, आपने ब्रह्म रसायन के बारे में बताया है, एक ब्राह्मी टेबलेट आती है वही है या मतलब कोई ब्रह्म रसायन अलग चीज है? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, ब्राह्मी बटी दूसरा चीज है, ये एक शमन औषध है, मतलब आपको कोई बीमारी हो गई है तो जैसे मेमोरी वीक हो रहा है, ब्रेन श्रिंक कर रहा है, तो आप उसको लेते हैं, लेकिन ये रसायन नहीं है ब्राह्मी बटी। अच्छा। ब्राह्मी बटी इम्यूनो मॉड्यूलेटर नहीं है, ब्रह्म रसायन रसायन है, इम्यूनो मॉड्यूलेटर है, साथ में आपका मेमोरी पावर भी बढ़ाता है, एंटी एजिंग है। एक्चुअली स्पेसिफिकली अगर बोले एज एक्सपर्ट डॉक्टर, नॉट एज अ जुगाड़ू वाला काम, हाँ कि मैं व्हाट्सएप पे आके किसी को भी बोल ज्ञान दे दे रहा हूँ और कुछ भी, यही डिफरेंस है। प्रॉब्लम है आयुर्वेद में कि सभी डॉक्टर हैं, आयुर्वेद के दुकानदार भी डॉक्टर है, घर का आदमी भी डॉक्टर है, सभी डॉक्टर है, प्रॉब्लम ये है, फिर 13 साल पढ़ने का कोई मतलब नहीं था। जनरल चीजों को जाने, स्पेसिफिक चीज के लिए एक्सपर्ट से ही पूछें, मिसयूज नहीं करें इसका। तो ये ब्रह्म रसायन किसी भी दुकान में मिलती है मतलब? हाँ, ब्रह्म रसायन आयुर्वेद के हर दुकान में मिलती है, पहले नहीं मिलती थी, बट आयुर्वेद का पिछले 7-8 साल में इतना पॉपुलरिटी बढ़ा है, ब्रह्म रसायन को एक्चुअली राजस्थान के
घराने के लोग बनाते हैं और साउथ इंडियन लोग बनाते हैं, ठीक है? तो साउथ इंडिया की सारी कंपनियां बनाती है ब्रह्म रसायन को। तो अगर स्पेसिफिकली अगर आप बोले मुझसे, मैं बोलूंगा कि जिनका एज 55 के ऊपर है वो और कुछ नहीं खा के सिर्फ ब्रह्म रसायन खाएं, जिनका एज 55 के अंदर है, बच्चे से लेके 55 के अंदर, उन सबको च्यवनप्राश खाना चाहिए। लेकिन अगर आप मुझसे एक वर्ड में आंसर मांगेंगे कि आज के टाइम पे कोरोना के टाइम में सबको क्या खाना चाहिए एक रसायन, तो मैं बोलूंगा अगस्त रसायन। ओके अच्छा एक चीज और बताइए, जैसे कि च्यवनप्राश में आंवला होता है आपने कहा, ये मेरे साथ क्या प्रॉब्लम है कि च्यवनप्राश खाता हूँ या ऐसी आयुर्वेदिक को दवाई जिसमें आंवला हो ठंडा हो, मेरे सर्दी लग जाती है, मेरे को खांसी होने आती है, मतलब नाक बंद हो जाता है। आंवला खाने से आपको सर्दी हो सकता है लेकिन च्यवनप्राश खाने से सर्दी नहीं होगा। अच्छा, पॉसिबल है कोई और फैक्टर काम कर रहा होगा साथ में। अच्छा, ठीक है, बट च्यवनप्राश खाने से सर्दी नहीं। आंवले का तासीर ठंडा होता है, आंवला शीत वीर्य का होता है, इसीलिए आंवला एसिडिटी के लिए ठीक है। अच्छा। लेकिन वो जिन लोगों को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है उनका थोड़ा बढ़ जाएगा बल्कि, इसलिए आंवला अगर लें तो गर्म पानी में मिला के लें। च्यवनप्राश नहीं होगा जी। डॉक्टर साहब कुछ लोग पूछ रहे हैं कि च्यवनप्राश का कौन सा ब्रांड दे शुड बाय। देखिए बहुत अच्छा सवाल है, मैं एक तथ्य खोल दूं, एक सीक्रेट खोल दूं, हाँ आप सब लोग जान जाइएगा। च्यवनप्राश जो होता है उसमें जितने भी इंग्रेडिएंट, च्यवनप्राश एक सच में मैजिकल दवा है, लेकिन ये आज के टाइम पे कोई मैजिक नहीं करता। थोड़ा बहुत अच्छा सप्लीमेंट के तौर पे काम करता है। क्यों? च्यवनप्राश में जितने हर्ब्स बताए गए थे, एक नंबर उसमें से एक, उस हर्ब्स में से एक ग्रुप ऑफ हर्ब है, उसको बोलते हैं अष्टवर्ग। अष्टवर्ग माने आठ पौधों का ग्रुप। हाँ, मैं कुछ नाम बता दे रहा हूँ जस्ट जानकारी के लिए, काकोली, छीर काकोली, मेदा, महामेदा, ये सब पौधों का नाम है। ये आठ पौधे अब लुप्त हो चुके हैं, थोड़े बहुत जो बचे हैं उसको भी भारत के कुछ लोग विदेशियों को ट्रांसफर कर देते हैं, हाँ, जबकि यहाँ पे उसको सुरक्षित करना चाहिए। तो ये आठ जो मेन मैजिकल प्लांट हैं वो तो मिलाए ही नहीं जाते, तो क्या होता है कि इसका काम 30-35% कम हो गया, नंबर वन। नंबर टू, इसीलिए मैं बोल रहा था कि अगर मैं एक वर्ड में आंसर दूं तो अगस्त रसायन लेने के लिए बोल रहा था। अगस्त रसायन से ज्यादा इफेक्टिव होता है च्यवनप्राश, बट प्रॉब्लम यह है कि च्यवनप्राश में वो सारे पौधे हैं नहीं अभी, बस अगस्त रसायन इज मोर पोटेंट, क्योंकि जितने पौधे बोले गए वो सब डाले जाते हैं उसमें, ठीक है। खैर, च्यवनप्राश के बारे में बोल दूं तो वो आठ पौधे एक तो है नहीं, दूसरा नंबर है कि बहुत सारी कंपनियां क्या करती हैं कि जो बचे पौधे, जितने बचे हुए जो हर्ब्स हैं उनमें भी पूरी नहीं मिलाती। तो मैं ऐसे लाइव किसी एक कंपनी का नाम नहीं बोल सकता, बट इतना जरूर बोलूंगा कि देखिएगा जिस च्यवनप्राश का दाम, एक लॉजिक दे रहा हूं खाली, जितना ज्यादा होगा वो उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि उसमें इतने ज्यादा इंग्रेडिएंट मिलाए गए हैं, ये समझ लीजिएगा। च्यवनप्राश 100 रुपए में मिलने वाला चीज नहीं है, आप खुद भी अगर उसका इंग्रेडिएंट्स खरीदने जाएंगे तो समझ में आएगा, अगर सारे इंग्रेडिएंट्स खरीदेंगे तो जो आपको 100-150 रुपए में दे रहे होंगे वो क्या च्यवनप्राश होगा आप खुद भी इमेजिन कर सकते हैं। अच्छा, अगस्त रसायन और ब्राह्मी रसायन दोनों ले सकते हैं क्या? बिल्कुल ले सकते हैं अगस्त रसायन, ब्राह्मी रसायन, क्योंकि अगस्त रसायन का एक एक्स्ट्रा बेनिफिट, ओल्ड एज के लिए बेस्ट है ब्रह्म रसायन। अगस्त रसायन का क्या काम है कि जिनको थोड़ा कॉन्स्टिपेशन है ना, और जिनके हेयर ग्रे जल्दी हो रहे हैं, तो उस पे ये और तगड़ा काम करता है, एकदम से ग्रेइंग ऑफ हेयर्स रोक देता है और हेयर फॉल रोक देता है, स्टूल को बहुत अच्छा स्मूथली क्लियर कराता है, रेस्पिरेटरी पैसेज पे बहुत जोरदार काम है। तो अगस्त रसायन, जिन लोगों को ये सब चीजें हैं कि ग्रेइंग ऑफ हेयर्स, थोड़ा सा कॉन्स्टिपेशन, अगस्त रसायन इज दी ड्रग ऑफ चॉइस। और अगर आप गवर्नमेंट का लिस्ट देखेंगे जो आया है कोरोना के लिए, उसमें अगस्त रसायन भी डाला गया है। गैस के लिए जनरली गैस के लिए कौन सी दवाई आप प्रिस्क्राइब करते हैं? हेलो, एक जन मैं गैस, लास्ट क्वेश्चन आपका, गैस गैस के लिए कौन सी दवाई आप प्रिस्क्राइब करते हैं? गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा रहती है लोगों को। देखिए, गैस का मतलब समझना पड़ेगा कि आपको गैस में, गैस ऊपर की तरफ ज्यादा जाता है, ढकार ज्यादा आती है, कि नीचे से फ्लैटस ज्यादा निकलता है, पॉटी क्लियर होता है कि नहीं होता है, कई सारे फैक्टर होते हैं। तो भी मैं इन जनरल आपको दो चीजें बता रहा हूँ, एक नंबर एक होम रेमेडी बता रहा हूँ, दूसरा एक दवा का नाम बता दे रहा हूँ। होम रेमेडी मतलब अगर आप थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा मेथी, मतलब हाफ हाफ टीस्पून, हाफ टीस्पून मेथी, हाफ टीस्पून अजवाइन और हाफ टीस्पून जीरा,
इसको एक ग्लास पानी में बॉईल कीजिए, थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दीजिएगा, जब पानी आधा ग्लास हो जाए छान के उसको एक बार पी लीजिए। ये एक घरेलू उपाय है। दूसरा, तुरंत काम करने वाले आयुर्वेदिक दवाइयों में से सस्ती दवाई और मैजिकल दवाई महाशंख बटी, 40 रुपए की 40 गोली मिलती है, 1 रुपए की 1 गोली। मैं तो यही बोलना था, मेरा ड्रीम था कि लोगों को जब गैस हो तो रेंटेक नहीं महासंख बटी याद आए, जब बुखार आए तो पहले पैरासिटामोल नहीं महासुदर्शन घन बटी याद आए। तो महाशंख बटी लीजिए, खुद खाइए, सबको दीजिए, नॉन कॉम्प्लिकेटेड, तुरंत काम करती है। आप किसी पार्टी से आए हैं, कोई चीज अच्छी लग गई थी आपको, आपने ज्यादा खा लिया था, एक डोज खाइए, इंस्टेंटली काम करता है ये। और दिमाग से ये कॉन्सेप्ट निकाल दीजिएगा कि आयुर्वेद धीरे धीरे काम करता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आयुर्वेद उतना ही फास्ट काम करता है जितना एलोपैथ करता है। अगर कोई डिबेट पे आना चाहे तो मैं प्रूव कर सकता हूँ उसको। प्रॉब्लम ये है कि आयुर्वेद में लोग आते हैं क्रॉनिक बीमारियां लेके। तो क्रॉनिक बीमारी का मतलब क्या होता है? वो जो लंबा चलेगा, तो लंबा चलने वाला बीमारी धीरे धीरे ही तो ठीक होगा ना। आप लाएंगे घुटना का प्रॉब्लम, तो क्या एलोपैथ आपको एक दिन में ठीक कर देगा? नहीं कर सकता। उसी तरीके से आयुर्वेद उसको धीरे धीरे ठीक करता है। बोलिए डॉक्टर साहब, हमारे हमारे एक पार्टिसिपेंट ने क्वेश्चन किया है कि हाइपोथायरॉइड का नेचुरल ट्रीटमेंट के बारे में आपका क्या कहना है, मतलब हाउ इट इज आयुर्वेदिक क्या बोलती है? सॉरी, हाइपोथायरॉइड, हाइपर या हाइपो? हाइपो, हाइपो, हाइपो। देखिए, ये बहुत जोरदार सवाल था, ये सबके अवेयरनेस के लिए बहुत जरूरी है। तो जिनका सवाल ये नहीं था वो लोग भी सुनिएगा। थायराइड एक ग्लैंड है जहां से थायराइड हार्मोन निकलता है। मैं आयुर्वेद वाला हिस्सा थोड़ा बाद में बताऊंगा ताकि आप पहले अंग्रेजी भाषा ज्यादा समझेंगे आप लोग। इसलिए जब ये हाइपो फंक्शनिंग करने लगता है तो उसको बोलते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म, जब ये ज्यादा काम करने लगता है तो बोलते हैं हाइपरथायरॉयडिज्म। बेसिकली एलोपैथ के हिसाब से भी ये एक मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है, मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है, ध्यान दीजिएगा। जिसका मेटाबॉलिज्म स्लो हो गया है उसमें हाइपोथायरॉयडिज्म, जिसमें मेटाबॉलिज्म हाई हो गया है उसमें हाइपरथायरॉयडिज्म। तो मेटाबॉलिज्म स्लो होने से क्या होगा कि हर खाना देरी से पचेगा, तो बॉडी में सब हेवीनेस आएगा, भूख कम लगेगी, बॉडी वेट गेन होने लगेगा और पसीने ज्यादा आएंगे, मूड लो हो जाएगा, डल हो जाएगा। हाइपरथायरॉयडिज्म में क्या होगा, मेटाबॉलिज्म बहुत तेज हो गया है इसलिए आप जो खाएंगे वो सब पहले ही जल के भस्म हो जाएगा, मिलेगा कुछ नहीं बट भूख बार बार लगेगा, अल्टीमेटली बॉडी आपको ही जला के खाने लगेगा। इसलिए इसमें आप पतले होने लगते हैं, आंखें बाहर आने लगती हैं। ये एलोपैथिक पैथोलॉजी थी। आयुर्वेद में इसको बोला गया है मंदाग्नि बोला गया है हाइपोथायरॉयडिज्म को, और तीक्ष्णाग्नि बोला गया है हाइपरथायरॉयडिज्म को। मतलब मंदाग्नि मतलब स्लो डाइजेस्टिव फायर, तो मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है। अब जब आप लोग एलोपैथिक ट्रीटमेंट करते हैं तो उसमें आपको एल्ट्रॉक्सिन या थायरॉक्सिन नाम की दवा दी जाती है, जो कि एक सप्लीमेंट है। वो एक एनिमल का थायराइड हार्मोन निकाल के एक स्पेसिफिक डोज में आपको दे दिया जाता है। वो एक सप्लीमेंट है, नॉट द ट्रीटमेंट, इसको समझिएगा। ट्रीटमेंट ये था कि आपके मेटाबॉलिज्म को हाई किया जाए इन केस ऑफ हाइपर हाइपोथायरॉयडिज्म, और आपके मेटाबॉलिज्म को नीचे किया जाए इन केस ऑफ हाइपरथायरॉयडिज्म। बट किया क्या गया, क्योंकि वो लोग इतना कुछ कर नहीं सकते और उतना टाइम नहीं है किसी को आपके समझाने के लिए कि आपको कैसे मेटाबॉलिज्म आप हाई कर सकते हैं, इसलिए एक सप्लीमेंट दिया जाता है, एक एनिमल का हार्मोन निकाला हुआ। एक स्पेसिफिक डोज में आप उसको खाते हैं तो आपका रिपोर्ट नॉर्मल आता है बट बीमारी ठीक नहीं होती है, इसलिए आप उसको लाइफ टाइम के लिए खाते हैं, क्योंकि आप सप्लीमेंट के तौर पे यूज करें ना कि दवा के तौर पे। इसीलिए एक दिन भी अगर आप छोड़ेंगे तो आपका थायराइड फिर से बढ़ा हुआ आ जाएगा, उतना ही एक दिन भी डोज मिस करेंगे तो वो सप्लीमेंट है। जरूरत ये थी कि हम अपने अगर हाइपोथायरॉयडिज्म है तो अपने मेटाबॉलिज्म को बढ़ाएं, अपने अग्नि को बढ़ाएं। तीन तरीके होते हैं किसी चीज को भी ठीक करने के, आहार, विहार और औषध। आहार मतलब मेटाबॉलिज्म को हाई करने के लिए ऐसे खाने खाएं जो इजी पच जाते थे, तो अग्नि को मेहनत नहीं करना पड़ेगा। और भारी चीजों को नहीं खाएं, जैसे अभी मैंने बताया कि मैदे की चीजें भारी होती हैं, उड़द दाल भारी होता है, केला, दही, ठंडा पानी, ये सब भारी होता है, तो इन चीजों को नहीं खाएं। इजिली डाइजेस्टेबल चीजें खाएं, जौ का आटा खाएं, मक्के का खाएं, बाजरा खाएं, इन सबको खाएं, हल्का गर्म पानी का सेवन करते रहें बीच बीच में अक्सर। और ये था आहार। दूसरा था विहार, विहार माने एक्टिविटी, रोज प्राणायाम करें, सूर्य नमस्कार करें। आप जितना एक्टिविटी में रहोगे मेटाबॉलिज्म उतना हाई होगा। एग्जाम्पल, आपको कहीं बाहर जॉगिंग करने जाने की जरूरत नहीं है। जॉगिंग भारत के लिए नहीं बना है, भारत में वॉकिंग बना है, वो भी नॉर्मल जॉगिंग नहीं। यहाँ पे यहाँ पे सूरज सबसे पहले निकलता है, आपका मेटाबॉलिज्म ऐसे ही थोड़ा सा टेम्पटेड रहता है,
यूरोप में तो सूरज निकलता ही नहीं, इसलिए जॉगिंग बोला गया था, वो अपने हिसाब से ठीक करते हैं। हम लोग ज्यादा हीरो बन जाते हैं यूरोपियन कंट्री को फॉलो करके। आपके लिए बना था वॉकिंग, क्योंकि यहाँ सूरज रोज सुबह सुबह पहले निकलता है, आपका मेटाबॉलिज्म ऐसा ही टेम्प्टेड है। तो आप अगर सिर्फ प्राणायाम भी करें, मतलब आप सूर्य नमस्कार करते हैं, अगर 5-10 किलोमीटर दौड़ने के बराबर है 5 सूर्य नमस्कार, खोल के गूगल चेक करके देख लीजिए कितना मेटाबॉलिज्म को वन करता है। ठीक है, तो 5 सूर्य नमस्कार कीजिए और अनुलोम विलोम कीजिए, कपाल भाती कीजिए, उज्जयी बंद कीजिए हाइपोथायरॉयडिज्म के लिए, भ्रष्टिका कीजिए और ओम का उच्चारण कीजिए, ये है आपके विहार। और तीसरा है औषधि, तो 2 दवाइयां होती हैं, एक है मेटाबॉलिज्म को हाई करना है हमें तो चित्रकादी बट्टी बोल के एक दवा आती है, आपको नहीं खाना है दवा, आप अजवाइन रोज खाइए घल के गर्म पानी से, जिनको हाइपोथायरॉयडिज्म है, जिनको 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 हाइपरथायरॉयडिज्म है वो सौंफ का पानी लीजिए रोज, पित्त को ठंडा करेगा, और जिनको हाइपो था उसको अग्नि को बढ़ाना है, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाना है, इसलिए अजवाइन का पानी लेंगे, नहीं तो दवा के रूप में चित्रकादी बट्टी लेंगे। तो यहां से मेटाबॉलिज्म बढ़ गया। दूसरा, आप थायराइड ग्लैंड को थोड़ा अच्छा कीजिए, तो एक दवा आती है कांचनार गुग्गुल, एक गोली सुबह एक गोली शाम को, ये भी 40 रुपए की 40 गोली आती है। मैंने चैट बॉक्स में देखा है कुछ सवाल, अगर आप च्यवनप्राश डॉक्टर साहब माधव सुरेखा जी कुछ पूछना चाह रहे हैं। विवेक, जस्ट कैन यू होल्ड बैक लास्ट, माधव सुरेखा जी। डॉक्टर साहब जी, साहब हाँ हाँ, सुबह में आंवले का रस कुछ गुनगुने पानी में लेने से क्या एसिडिटी होती है? जनरली नहीं होती, बट जिसको क्योंकि आंवला एसिडिटी को कम करने वाला चीज है, आंवले से कफ एंड कोल्ड थोड़ा बहुत ट्रिगर हो सकता है जिनको है प्रॉब्लम, बट एसिडिटी ट्रिगर नहीं होती। जिनको एसिडिटी है वो आंवले को नॉर्मल पानी से लेंगे, और जिनको कफ एंड कोल्ड का टेंडेंसी है वो आंवले को हल्के से गर्म पानी से लेंगे। नहीं सर, एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है इरिटेबल बॉल सिंड्रोम की प्रॉब्लम है। हाँ, IBM की प्रॉब्लम है मेरे को। हाँ ठीक है, देखिए IBS बोलते हैं इसको, इन्फ्लेमेटरी बाउल सिंड्रोम। इसके बारे में समझ लीजिए, IBS जो है ये कोई बीमारी का नाम नहीं है, सिंड्रोम सबका मतलब होता है अ ग्रुप ऑफ सिम्टम्स। जब डॉक्टर कंफ्यूज हो जाते हैं डायग्नोसिस करने में, उनको समझ में नहीं आता, तो 4 सिम्टम्स को एक नाम दे देते हैं मिला के, उसी को सिंड्रोम बोलते हैं। मतलब आप अनडायग्नोस्ड केस हैं अकॉर्डिंग टू एलोपैथ। याद रखिएगा, IBS एक साइकोसोमैटिक डिजीज है, दिमाग और शरीर दोनों को मिला के ये प्रॉब्लम आती है। आयुर्वेद में इसको इसका स्पेसिफिक डायग्नोसिस है, इसको बोलते हैं ग्रहणी रोग। ग्रहणी मतलब डिओडिनम अंग्रेजी में, लेकिन अंग्रेजी नाम अच्छा नहीं लगता क्योंकि ग्रहणी अच्छा नाम है। जब आपका डिओडिनम किसी चीज को धारण कितना करना है और कितना छोड़ना है ये कॉन्सेप्ट को भूल जाता है, और बिना समय कभी भी कुछ निकाल दे या बिना समय कभी भी कुछ रोक ले, बिना पचाए निकाल दे या बहुत ज्यादा पचा के निकाले, तो ग्रहणी रोग होता है ये। ठीक है, इसमें सबसे अच्छा चीज जो है वो है बेल। बेल के बारे में बता दूं आप लोग को, किसी को मेरे ख्याल से नहीं लगता कि सही चीज मालूम होगा। आप लोग बोलते हैं कि मैं आयुर्वेद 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 हम व्हाट्सएप पे देख लिए, व्हाट्सएप हर चीज का सोल्यूशन नहीं है, 80% फेक न्यूज होते हैं, आधा जाना हुआ नॉलेज होता है। कहीं आयुर्वेद की किताब में नहीं लिखा है कि पक्का बेल खाइए, वर्स्ट चीज है पक्का बेल। एक ही काम कर सकता है पक्का बेल, क्योंकि बहुत सारे फाइबर है तो पेट साफ करा देगा आपका। उसका औषधीय गुण कुछ भी नहीं है पक्के बेल का, आयुर्वेद की किताब में कहीं नहीं लिखा है। बेल खाना है अगर ग्रहणी रोग ठीक करना है, IBS सो कॉल्ड IBS ठीक करना है, तो कच्चे बेल को खाना होता है, कच्चे बेल का गुणगान किया गया है। कच्चे बेल को बॉइल करेंगे, उसको निकाल के तब खा लेंगे। आंवला आप खा सकते हैं हल्के गुनगुने पानी से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। डॉक्टर साहब, एक लोग बोलते हैं जब जिसका फाउल माउथ होता है तो कोई लोग बोलते हैं लौंग अपने मुंह में रखना चाहिए, मगर कुछ लोग बोलते हैं लौंग बेसी रखने से पेट गर्म करता है, कितना सही है ये? देखिए, पहला बात तो ये है कि अगर मुंह से फाउल स्मेल आ रहा है, इसके 2 कारण हो सकते हैं। एक है आपका मुंह का हाइजीन, हो सकता है कोई दांत में सड़न पैदा हो रही है, मसूड़े में सड़न पैदा हो रही है, और दूसरा है कि आपके पेट में प्रॉब्लम है। पहले तो ये डिसाइड करना पड़ेगा कि पेट में प्रॉब्लम है कि या मुंह में प्रॉब्लम है। अगर सिर्फ मुंह में प्रॉब्लम है तो लौंग फायदेमंद है, लेकिन अगर पेट में प्रॉब्लम है लौंग कुछ नहीं करेगा, तो इसको तो पहले क्लियर कर लें। दूसरा नंबर सवाल था कि लौंग मुंह में रखने से, अगर आप दिन भर में 4 लौंग रखते हैं मुंह में 24 घंटे में, तो उसका पेट में कोई गर्मी नहीं होगा, लेकिन अगर 10 लौंग रखेंगे तो जरूर गर्मी करेगा। अनुप जी, यू हैव समथिंग टू आस्क? यस डॉक्टर साहब, मैं सिर्फ वो रसायन की
मात्रा जानना चाह रहा था, आपने तीन चार रसायन जो बताए, ब्रह्म रसायन या च्यवनप्राश या आंवले का रस या अगस्त्य रसायन या त्रिफला रसायन, इसकी मात्रा शायद आपने निर्धारित नहीं बताई। नहीं, बिल्कुल सही, ये बहुत अच्छा सवाल है। देखिए मात्रा जनरली इसका है 5 ग्राम मिनिमम, 10 ग्राम मैक्सिमम। अभी मैं मिनिमम मैक्सिमम क्यों बोला, जैसे मान लीजिए किसी को थोड़ा लूज मोशन का टेंडेंसी है, मतलब ज्यादा ही पॉटी होता है, तो वो 5 ग्राम लेंगे, और जिनको थोड़ा कॉन्स्टिपेशन का टेंडेंसी है वो 10 ग्राम लेंगे। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर सर। थैंक यू। अगर किसी और का क्वेश्चन नहीं हो तो वी कैन कंक्लूड द सेशन। उमा, मिस्टर उमा पांडे, वी लेट मी हैव टू लास्ट क्वेश्चन। उमा जी प्लीज। डॉक्टर साहब, हमारा एक क्वेश्चन है कि हम करकुमिन जो होता है हल्दी का जी, उसका जूस आता है, उस जूस को सुबह हम 10 ml 15 ml लेते हैं गर्म पानी से। अच्छा, तो लगभग 6 महीने से ले रहे हैं, उसके फायदे क्या है? बॉडी का इन्फ्लेमेशन नहीं होता, इम्यूनिटी है, वो इम्यूनिटी को बढ़ाता है, बूस्टर है वो जी, और कैंसर जितने सेल्स होते हैं बॉडी में उसको धीरे धीरे खत्म करता है। बिल्कुल। तो इसको 2 साल 3 साल 4 साल कितने साल तक ले सकते हैं? देखिए हरिद्रा, आयुर्वेद शास्त्र में बहुत सारा गुणगान किया गया है, हरिद्रा लेते समय माने हल्दी लेते समय सिर्फ एक बात का ध्यान रखें, जिस टाइम पे आपको लगने लगे कि आपके पॉटी में हल्का फुल्का खून आ रहा है या थोड़ा म्यूकस शुरू हो गया है या पेट में गर्मी शुरू हो गई है, तब आप हल्दी बंद कर दीजिए। इसके अलावा इसका कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है, मतलब इसको मना नहीं किया गया, आप इसको आराम से ले सकते हैं, क्योंकि हल्दी ना सिर्फ एंटीबैक्टीरियल है, ना सिर्फ एंटीमाइक्रोबियल है, ना सिर्फ एंटीवायरल है, जोरदार एंटी एनाल्जेसिक भी है, मतलब ये दर्द को भी बहुत अच्छा कम करता है, एंटी इन्फ्लामेटरी है, कहीं भीतर शरीर के या बाहर सूजन चल रहा होगा तो उसको भी ठीक करता है। नहीं सुन पा रहा हूँ आवाज। हेलो, नहीं नहीं अभी अभी आ रही है, प्लीज बोलिए। हाँ बोलिए। हाँ तो डॉक्टर साहब, एक और क्वेश्चन है देवी प्रसाद झावल जी का कि कलंगी ऑयल 7 ड्रॉप्स इन वार्म वाटर एंड कोरिएंडर ऑयल 20 ड्रॉप्स, टीडीएस गिव्स गुड इम्यूनिटी, व्हाट इज योर एडवाइस? सी बहुत अच्छा है, जैसे मैंने बताया कि ये एक चीज फिक्स नहीं हो सकता किसी के लिए, बहुत लोगों के लिए ये बहुत ज्यादा एसिडिटी क्रिएट कर देगा। कलौंजी का जो तेल होता है ये उष्ण वीर्य का होता है, हॉट इन पोटेंसी, ठीक है, तो जिनको कफ एंड कोल्ड की टेंडेंसी है, लो डाइजेस्टिफायर है, उनके लिए ये चमत्कार होगा, लेकिन जिनको एसिडिटी की प्रॉब्लम है और थोड़ा सा मतलब बॉडी में बर्निंग सेंस का टेंडेंसी है, उनके लिए बहुत गर्मी भी कर देगा ये। वैसे इसी बात को सिर्फ अगर एसिडिटी नहीं कर रही है तो आप इसको ले सकते हैं, ये बेसिकली वायु पित्त शामक होता है, वात कफ शामक होता है कलौंजी का तेल और ये कोरिएंडरम, मतलब क्या कि ये कफ एंड कोल्ड को ठीक करता है, ये गैस बनने से रोकता है, ये पेट साफ अच्छा करता है, ये औरतों में गायनी के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, जहां पे अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी है, बच्चा पैदा नहीं हो रहा, समझ में नहीं आ रहा, कोई कॉज भी नहीं है, वहां पे भी ये मैजिक करता है कलौंजी का तेल अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी में, मेल फर्टिलिटी को भी अच्छा करता है और डाइजेस्टिव सिस्टम को भी अच्छा करता है। विद दिस फ्रेंड्स, डॉक्टर साहब का हम लोगों ने 25 मिनट का टाइम ले लिया, आई मीन इनका एक्चुअली ही सेड कि 12 बजे तक रहेंगे, सो थैंक यू डॉक्टर साहब फॉर बीइंग मोर विद अस। एक चीज में खाली बोलना था, अनूप संघाई जी ने पूछ लिया ना सवाल। हां जी, मैंने पूछ लिया। ठीक है, उनका मैसेज देखा था मैं, ठीक है कोई बात नहीं। हाँ प्लीज, सॉरी। राइट, सो थैंक्स अ लॉट, एंड डेफिनेटली आयुर्वेदा में बहुत कुछ है। डॉक्टर साहब, एक सबका क्वेश्चन आ रहा है कि वो आपसे अगर कंसल्ट करना चाहें तो हाउ दे कैन रीच यू, मतलब इफ यू कैन शेयर समवन और योर कॉन्टेक्ट नंबर। सो दैट देखिए फिलहाल तो वीडियो कॉलिंग के थ्रू मैं देख रहा हूँ, 12 बजे से टाइम चालू हो जाता है और 12 से 6 वीडियो कॉलिंग के थ्रू देख रहा हूँ। वैसे मैं एक बात बता दूँ, जो हमारे लोहिया जी हैं वो जानते हैं, मैंने बोला नहीं था अभी, कि विशेषता स्पेशली नाड़ी पे है, नाड़ी देख के ही बताना मेरा काम है, ठीक है, और इसीलिए शायद ये मैं कोई आज तक अपने लाइफ में एक ऐड भी नहीं किया, मैं टेक्निकली बड़ा कमज़ोर इंसान हूँ, मैं बहुत ज़्यादा ये कंप्यूटर भी नहीं जानता, ठीक है, और ना ही मैंने किसी चिरकुट पे आज तक ऐड की है, जो पेशेंट है पेशेंट टू पेशेंट पब्लिसिटी है ये, तो चाहे वो चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका हो, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो ये लोग हों, ये पेशेंट टू पेशेंट ही हुआ है, तो ये हुआ है शायद नाड़ी की वजह से, वरना मैं कोई बहुत बड़े
बाबूजी का बेटा भी नहीं हूं कि जाके मुझे प्रोजेक्ट कर दिया, ठीक है। तो वैसे आप अभी जो कंसल्टेशन चल रहा है वो वीडियो कॉलिंग के थ्रू चल रहा है, नंबर मैं आपको यहाँ पे फॉरवर्ड कर दूंगा। जब लॉकडाउन खत्म होगा तो बाकी चेंबर्स के भी नंबर मैं फॉरवर्ड कर दे रहा हूँ, आप लोग वहां मिल सकते हैं। मैं एक बात पहले से बता दूं, जो मेरे पहले से पेशेंट हैं वो जानते हैं कि चेंबर्स में नंबर मिलना बहुत मुश्किल है, हाँ, और उसमें मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा, हाथ जोड़ के माफी मांग रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं 16 घंटे पेशेंट देखता हूँ और फिर भी खत्म नहीं कर पाता, 3 महीने का वेटिंग है। तो उपाय क्या है इसके, ये मैं बता दे रहा हूँ। पहले तो अभी अगर आप चाहें तो वीडियो कंसल्टेशन कर सकते हैं, इसके बाद एक एक बार मैं सबको कोशिश करूंगा कि चांस मिल जाए अगर कोई चैम्बर्स में दिखाना चाहेगा उस टाइम पे तो, और फिर दूसरे तरीके बता दूंगा। बहुत सारे स्टूडेंट हैं मेरे जो आपको असिस्ट करेंगे, हेल्प करेंगे, गाइड करेंगे, कब क्या लेना है नहीं लेना है, कुछ प्रॉब्लम हो तो आप पूछ लेंगे, इस तरीके से हम लोग मैनेज कर सकते हैं, आपका साथ रहेगा तो सब कुछ हो जाएगा। थैंक यू सर, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि डेफिनेटली मैंने भी इनको एक बार कंसल्ट किया है काफी बार, तो नाड़ी देख के डॉक्टर साहब इनफैक्ट आपकी क्या बीमारी है, इट वॉज माई ग्रेट एक्सपीरियंस कि यू कैन डेफिनेटली टेल कि क्या बीमारी है और क्या चीज हमारे में कम है। तो डेफिनेटली हम लोग इनका नंबर जो है चैम्बर्स का नंबर आपके साथ शेयर कर देंगे। डॉक्टर साहब इफ यू कैन राइट इट इन द चैट बॉक्स कि कहाँ पे अगर अपने अभी ड्यूरिंग दिस पीरियड अगर कहाँ पे किस नंबर पे कॉल करके आपसे वीडियो कंसल्टिंग कर सकते हैं, और अदरवाइज इफ यू सेंड मी, अदरवाइज इफ यू सेंड मी आई कैन व्हाटएवर यू फील लाइक। एंड अनूप जी, अनूप जी प्लीज कैन यू ऑफर अ फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स फॉर डॉक्टर द्विवेदी जी फॉर हिज वंडरफुल नॉलेज सेशन। डेफिनेटली इट इज माई प्रिविलेज टू ऑफर अ वोट ऑफ थैंक्स टू डॉक्टर सर। In fact, I have never heard such a detailed and wonderful session. Each and every members of ACAE as well as the joining participants, I think must have been immensely benefited out of this session. And Dr. Saab ne jitne bebaak tarike se, jitne khule vichar se, candidly, pratyek baaton ko itne vistrit taur par samjhaya hai. Dimaag ki kadiyan hil gayi hai. Mujhe samajh mein nahi aa raha tha. Aapne log आगे पीछे एलोपैथ एलोपैथ एलोपैथ, आयुर्वेद में इतना ज्यादा गुण है और आयुर्वेद में इतनी ज्यादा ये गुण छिपे हुए हैं कि डॉक्टर साहब के मुंह से सुन करके लगा और बहुत अच्छा लगा। मैं अपने जितने भी डेलीगेट्स हैं, जितने भी मेंबर्स हैं एसीए के, सबको बहुत हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करूंगा डॉक्टर साहब के लिए हाथ जोड़कर एक बार तालियां बजाएं। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। सेशन सिर्फ एक घंटे का था, फिर भी आपने डेढ़ घंटे का सेशन लिया। एसीए का शुक्रगुजार हूं डॉक्टर साहब, हम आगे भी उम्मीद करते हैं कि आप हमें इसी तरह से अपने ज्ञान से वर्धित करते रहें। एक लाइन बोल सकता हूँ एक्स्ट्रा? हेलो, हाँ बोलिए सर। सिर्फ एक चीज मैं बोलना चाहता हूँ, क्योंकि आयुर्वेद के लिए बोलना चाहता हूँ, वो मैं अपने लिए नहीं बोल रहा, आयुर्वेद के लिए बोल रहा हूँ कि आयुर्वेद किसी भी मामले में किसी पैथी से कम नहीं है। जहां तक अगर किसी चीज में इसको कोई हरा सकता है मॉडर्न साइंस, तो वो है टेक्नोलॉजी, मशीन्स। मशीन के अलावा अगर आपको एक्यूट रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, अक्यूट पेन है, जितना एलोपैथ काम करेगा, मैंने मतलब लोगों के मन में है कि इमरजेंसी में काम नहीं करता, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि उतना ही काम करता है। अगर आप एलोपैथिक दवा लेंगे इमरजेंसी में, अगर डेरीफाइल लेते हैं सांस के प्रॉब्लम में और हमारी दवा लेते हैं, उससे पहले ये दवा काम करेगी। अगर डेरीफेलिन काम नहीं किया, हमारा काम नहीं किया, तो मशीन ही ठीक करेगा। दवा के मामले में आयुर्वेद कहीं पीछे नहीं है, मशीन के मामले में पीछे जरूर है। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज इसको, मैंने बहुत जगह बोला है तो देखा है कि ऑडियंस अच्छे मिलते हैं, लेकिन इसको फॉलो करने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। सुनते समय अच्छा लगता है, बट एक आदमी भी अगर 10% भी इसको फॉलो करेगा तो 90% फायदा जरूर मिलेगा। धन्यवाद मुझे सुनने के लिए, आप लोग का बहुत सारा प्यार। अनूप जी ने बहुत अच्छी बात कही, बहुत एनकरेज किया मुझे, इसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब स्वस्थ रहें, खुश रहें।
थैंक यू डॉक्टर पीयूष, थैंक यू वंस अगेन कि मैंने हम लोगों ने आपको इनवाइट किया एंड बिकॉज ऑफ योर बिजी शेड्यूल आप हमारे प्रोग्राम में और हमारे सेशन में आए. सो थैंक यू ऑल, थैंक यू डॉक्टर साहब वंस अगेन. एंड यस, आप अगर इफ यू कैन शेयर मी द वीडियो कंसल्टेशन नंबर सो दैट वी कैन शेयर विथ आवर मेंबर्स. डेफिनेटली डेफिनेटली. थैंक यू सर. ओके, नमस्ते. थैंक यू.